નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, સુરત ટોક શો માં આપ સૌ દર્શક મિત્રો નું હાર્દિક સ્વાગત છે. હું છું વહાબ બેલીમ. આપણે વિશેષ ચર્ચા કરી રહ્યા છે કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબ સાથે, પાસપોર્ટના સુરતના રિજનલ ઓફિસર કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબ આપણી ચેનલના સ્ટુડિયો પર આવ્યા છે. તેમને સાથે કેટલીક વાતો કરીશું. સુરત શહેર તેમજ જિલ્લો તેમજ તાપી જિલ્લો, વલસાડ જિલ્લો તેમજ આજુબાજુના તમામ ગામડાઓ તેમના વિસ્તારમાં આવે છે અને તેઓ રિજનલ પાસપોર્ટ ઓફિસર તરીકે સુરતમાં ફરજ બજાવી રહ્યા છે કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબ. કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબને આપણે એટલા માટે બોલાવ્યા છે કે સુરત તેમજ આજુબાજુના વિસ્તારના ઘણા લોકો પાસપોર્ટ બનાવવો હોય એટલે સુરત આવવું પડે. વલસાડનો કોઈ નાગરિક હોય, વાપીનો કોઈ નાગરિક હોય, કે વિયારાનો હોય, બારડોલીનો હોય, કે નિજળનો હોય, પરંતુ તેમને આવું પાસપોર્ટ માટે આવવું હોય તો સુરતની પાસપોર્ટ ઓફિસે તો તેમને મુલાકાત લેવી જ પડે છે. અને ઘણા પ્રશ્નો છે લોકોના કે શા માટે પાસપોર્ટ વહેલું બનતું નથી. ઘણી ફરિયાદો આવે છે કે પાસપોર્ટની અરજી કરીએ છીએ તે છતાં પાસપોર્ટો 15-15 દિવસ મહિનો સુધી પાસપોર્ટ આવતા નથી. એ બાબતે આપણે કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબને ચેનલ સુરતના સ્ટુડિયો પર બોલાવ્યા છે કેટલીક વિશેષ વાર્તાલાપ કરવા માટે. નિત્યાનંદ સાહેબ, છેલ્લા કેટલાક વર્ષોથી હું જોઉં છું કે ઘણા પ્રશ્નો છે સુરત પાસપોર્ટ ઓફિસના, પરંતુ થોડા વર્ષો પહેલા જ ઘણી સમસ્યાઓ સુરત પાસપોર્ટ ઓફિસની હલ થઈ છે. તમારા આવ્યા પછી સુરત પાસપોર્ટ ઓફિસની શું પરિસ્થિતિ છે? સુરત કી પરિસ્થિતિ મેં તબ ઓર અબ મેં કુછ સુધાર મેં અપની તરફ સે કહી સકતા હું કે નિશ્ચિત રૂપ સે હે. જબ મેં આયા થા તો યહાં એપોઇન્ટમેન્ટ્સ નહીં મિલતે થે લોગો કો. બાદ મેં અપોઇન્ટમેન્ટ ખોલા ગયા તો વો કરીબ 2.5 મહિને બાદ મિલને લગે થે. ફિર ધીરે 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 ઉસ સાઇકલ કો હમને કમ કિયા ઓર આજ કે ડેટ મેં આપકો અગલે દિન કા અપોઇન્ટમેન્ટ ભી ઉપલબ્ધ હો જાયા કરતા હે. તત્કાલ મેં જાને કી કોઈ જરૂરત નહીં હે, ક્યોંકિ નોર્મલ અપોઇન્ટમેન્ટ્સ બિલકુલ અગલે દિન ઉપલબ્ધ હો જાતે હે. ઓર પોલીસ વેરિફિકેશન પહેલે મહિનો લગ જાયા કરતા થા, હફ્તો લગ જાતા થા. ધીરે ધીરે મેં સભી પોલીસ વાલો કો ઓર અધિકારીઓ કો ધન્યવાદ દૂંગા કે ઉન્હોને વ્યક્તિગત તૌર પર ઇસમે કાફી ઇન્ટરેસ્ટ લિયા. ઓર આજ કે ડેટ મેં પોલીસ વેરિફિકેશન મેં ભી 7-10 દિન કા સમય લગતા હૈ મેક્સિમમ. પોસ્ટલ ડિપાર્ટમેન્ટ જો હૈ વો ભી 1-2 દિન મેક્સિમમ લેતા હૈ ડિલિવરી મેં. તો કુલ મિલાકર 8-10 દિન મેં આપકો આજ પાસપોર્ટ મિલ જાતા હૈ ફ્રોમ ધ ડે યુ સ્ટાર્ટ પ્લાનિંગ. જિસ દિન આપને પ્લાન કિયા પાસપોર્ટ લેને ઉસસે 10 દિન કે અંદર આપકો પાસપોર્ટ મિલ જાતા હૈ, જો મેરે હિસાબ સે વર્લ્ડ કા એક અચ્છા સ્ટેન્ડર્ડ હૈ. વર્લ્ડ મેં ભી હર જગ્યા પાસપોર્ટ ઇતના જલ્દી નહીં મિલ પાતા, તો ઉસ હિસાબ સે કાફી અચ્છા સ્ટેન્ડર્ડ હૈ. નિત્યાનંદજી, આપને અભી જ બતાયા મુજે કે ભાઈ આપ એપ્લિકેશન કરો, જૈસે આજ 4 તારીખ હૈ, મેં એપ્લિકેશન કરતા હું પાસપોર્ટ, નયા પાસપોર્ટ લેને કે લિયે, તો મુજે શાયદ 7 તારીખ મિલતી હૈ 3 દિન કે બાદ કી. તો પાસપોર્ટ એપ્લિકેશન કરને કે બાદ મેં 7 તારીખ કો ટાટા કી ઓફિસ ઉતના દરવાજા જાતા હું, મેરી એક છોટી સી ગલતી, કોઈ સ્પેલિંગ મેં કોઈ ગલતી હો જાતી હૈ, તો ફિર વાપસ મુજે 1 મંથ કે બાદ કી તારીખ દેને મેં આ રહી હૈ, ઇસકા ક્યા રીઝન? દેખીએ, બહોત જેન્યુઇન હૈ ઓર યે આજકલ કા જ્વલંત પ્રશ્ન હૈ જો મુજસે બાર બાર પૂછા જાતા રહા હૈ. પાસપોર્ટ કા એપ્લિકેશન આપ સ્વયં ભરતે હૈ. आप एप्लीकेशन भरते समय अगर पूरी सतर्कता नहीं बरतते हैं, कोई गलती कर देते हैं, उसका खामियाना पासपोर्ट ऑफिस को भुगतना पड़ता है. मैं ये नहीं कहूँगा पासपोर्ट ऑफिस को, उसके चलते पूरी प्रक्रिया जो है वो विलंबित होने लगती है. एक आदमी गलत फॉर्म भर के आएगा तो उसको चेक करने में ज़्यादा समय लगेगा, उसको प्रोसेस करने में ज़्यादा समय लगेगा, सुधारने के लिए हमें आपके डॉक्यूमेंट्स फिर से सारे वेरीफाई करने पड़ते हैं. तो इस स्थिति को देख के हमें ये लगा कि अगर एप्लीकेंट जो है वो फॉर्म ठीक ठीक भर कर आए तो कोई दिक्कत नहीं है. जैसे ही वो फॉर्म भर कर आता है सही से 10 दिन के अंदर उसको पासपोर्ट मिल जाता है. अगर गलत फॉर्म भर के और आ जाता है तो एक्सपेक्ट यही कर रहा है कि सारा काम पासपोर्ट ऑफिस करते, वो अपना काम ना करे और उसमें गलतियों की संभावना बढ़ जाती है. उसमें अगर मान लीजिए किसी डॉक्यूमेंट के साथ वो टैली नहीं हुआ तो उसके पासपोर्ट में गलतियाँ वो कैरी ओवर हो सकती हैं, या फिर वो पासपोर्ट जो है उसका अटक सकता है, होल्ड पे जा सकता है, रुक सकता है. तो इन चीज़ों को दूर करने के लिए सबसे अच्छा तो ये है कि जो एप्लीकेंट है वो खुद ही पासपोर्ट को ठीक से भर ले. लेकिन इसके बावजूद भी लोग क्या करते हैं, कुछ गलत भर के आते हैं, कुछ डॉक्यूमेंट्स कम लेके आते हैं, उनको हमें रोकना पड़ता है, उनसे अतिरिक्त डॉक्यूमेंट्स मांगने पड़ते हैं या उनसे सुधार कराना पड़ता है. ऐसे में उनकी फाइल को हम रोक देते हैं, प्रोसेसिंग रुक जाती है कि आप डॉक्यूमेंट्स लेकर आएँ और फिर उसके बाद आगे आपकी आगे की प्रक्रिया होगी.
तो फ्रेश एप्लीकेंट्स जो है इसमें सफर करेंगे, इसलिए उनका कोटा अलग कर दिया है फ्रेश एप्लीकेंट्स का, और जो होल्ड एप्लीकेशन है जिनमें त्रुटियां हैं, जो जो डॉक्यूमेंट्स लेके नहीं आए हैं, उनका कोटा अलग कर दिया है। उसमें कतार जो है वो धीरे धीरे मैं देख रहा हूँ कि लंबी होती चली गई, और वो आज सचमुच एक महीने बाद उनको फिर अगला डेट दिया जाता है कि आप एक महीने बाद आइए और उसके बाद अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर आइए। ये हो जाता है ऐसा, एक महीना मेरे ख्याल से करीब 15-20 दिन तो लग ही जाता है डेट्स मिलने में उनको। सर मगर कुमार नित्यानंद सर, मुझे ऐसी फरियादें मिल रही है कि एक एक महीने तक क्यों किसी को परेशान करना, और बार बार वो जाएगा पिपलोत की ऑफिस पे, बार बार जाएगा उदना दरवाजा की ऑफिस पे, कोई बराबर रिस्पांस भी नहीं मिल रहा है। वो ऊपर जाने के लिए आपके पास आएगा, वो बोलेगा कुमार नित्यानंद साहब को मिलना है, सिक्योरिटी बोलेगा हम ऊपर आपको नहीं जान देंगे, ये सब फरियादें अलग अलग चीजें, अलग अलग चीजें। पहली चीज तो ये, आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं पासपोर्ट ऑफिस जल्दी काम करे, तो आपको उस दिशा में स्वयं तत्पर रहना होगा, आपको डॉक्यूमेंट लेके तैयार रहना, और डॉक्यूमेंट्स नहीं लेके जाते हैं, हर कोई डॉक्यूमेंट लेके ना जाए और दूसरी लाइन में खड़ा हो जाए डॉक्यूमेंट की लाइन में, तो दूसरी लाइन लंबी हो जाएगी, समस्या वहां है। जो लोग लेकर आते हैं अपना डॉक्यूमेंट उनको कोई परेशानी नहीं, परेशानी सिर्फ उनको है जो डॉक्यूमेंट या तो नहीं लेके आएंगे या किसी और भरोसे से आ जाते हैं कि बाद में उनके पास डॉक्यूमेंट आ जाएगा तो पासपोर्ट मिल जाएगा। अब उनके लिए हम क्या कर सकते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन वो शायद अपनी मदद खुद कर सकते हैं। जहाँ तक भटकने की बात है, कोई भटकाव नहीं है, बहुत जो नियम है वो तय है, डॉक्यूमेंट्स जो हैं जो आपको दस्तावेज लाने हैं वो तय हैं, प्रक्रिया जो है वो तय है, तो अगर आप सही ढंग से आते हैं तो कोई परेशानी नहीं है। सिर्फ परेशानी उन लोगों को होती है जो या तो उस प्रक्रिया को फॉलो नहीं करते हैं, उसके थ्रू नहीं जाते हैं, या जो डॉक्यूमेंट्स नहीं दे पाते हैं या देना चाहते हैं। ऐसे में पासपोर्ट ऑफिस को इसके लिए कहना थोड़ा सा मुझे अनुचित सा लग रहा है। निश्चित रूप से एप्लीकेंट्स को ज़्यादा ध्यान देना होगा त्वरित पासपोर्ट लेने के लिए, क्योंकि त्वरित पासपोर्ट एक आदमी को 24 घंटे के अंदर भी मिल जाता है, तो कहीं ना कहीं पासपोर्ट ऑफिस ने अपनी प्रक्रिया को सरल कर दिया है, ठीक कर दिया है। लेकिन अगर किसी एप्लीकेंट के चलते, जो आवेदक है उसके चलते उसमें विलंब हो रहा है, तो मैं चाहूँगा कि आवेदक थोड़ा सा इसमें अपने अंदर सुधारवादी प्रक्रिया शुरू करें और डॉक्यूमेंट्स लेकर आए, प्रक्रिया को फॉलो करें, तो उनको मिल जाया करेगा, उन्हें परेशानी नहीं होगी। दर्शक मित्रों, આપણે સુરતના રિજનલ પાસપોર્ટ ઓફિસર કુમાર નિત્યાનંદ સાથે વાત કરી રહ્યા છે, નિત્યાનંદ સાહેબ સાથે કેટલીક વાતો કરી રહ્યા છે। તમારા પણ કોઈ પાસપોર્ટને લાગતા પ્રશ્નો હોય તો તમે પણ અમારા ચેનલના સ્ક્રીન પર દેખાતા ફોન નંબર પર કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબ સાથે વાતચીત કરી શકો છો। નિત્યાનંદ સાહેબ, એક એ બી ફરિયાદ આ રહી છે કે ભાઈ કઈ પાસપોર્ટ કઈ મહિનો સે પેન્ડિંગ મે ડાલ દિયે ગયે, ઓર છોટી છોટી ગલતીઓ કે કારણ પેનલ્ટી ભી બહોત હી જ્યાદા લેને મે આ રહી હૈ પાસપોર્ટ ઓફિસ સે, ઇસકા ક્યા રીઝન હૈ? देखिए, दो चीज़ें बताऊंगा। पहले तो कि पेनल्टी क्या है, जैसा अभी मैं पहले भी आपको बता रहा था, अगर आप पासपोर्ट के लिए आवेदन दे रहे हैं तो पासपोर्ट एक अंतर्राष्ट्रीय दस्तावेज है, पासपोर्ट को इतने हल्के में ना लिया जाए। इसमें अगर आप आवेदन में गलतियां देंगे, गलतियां भरते हैं, तो जिम्मेदारी पूरी आपकी हो जाती है। अब पासपोर्ट एक्ट की मैं बात करूँ तो पासपोर्ट एक्ट में प्रावधान ये है कि अगर पासपोर्ट में के पाने के लिए कोई भी आवेदक गलत आपको इन्फॉर्मेशन देता है या इन्फॉर्मेशन को हाइड करता है, छुपाता है, तो या गलत दस्तावेज देता है, तो ऐसे में हम उस पर 5,000 रुपये का जुर्माना लगा सकते हैं। और जब आप फॉर्म गलत भर के आते हैं तो निश्चित रूप से ये कहना कठिन हो जाता है कि आप जानबूझकर गलत फॉर्म भर कर आ रहे हैं या गलती से हो गया ऐसा। ऐसे में कई आवेदक जो हैं वो इसको गलत भी समझते हैं कि आप इस पर फाइन क्यों लगा रहे हैं, और छोटी मोटी गलतियों के लिए हम लोग कोई फाइन कोई पेनल्टी नहीं लगाते हैं। लेकिन जब गलतियां जरूरत से ज़्यादा हो जाती हैं तो निश्चित रूप से मैं ये कहता हूं कि पेनल्टी आवश्यक है उन लोगों के लिए, क्योंकि उनके चलते बाकी जो आवेदक हैं उनका क्यों और लंबा हो जाता, उन्हें समय ज़्यादा लग जाता है पासपोर्ट प्राप्त करने में। तो ये सबके हित में है कि वो ठीक ठीक फॉर्म भरकर आए। अगर फॉर्म भरकर आए, एक पैसा भी ज्यादा नहीं ना, 1500 रुपये का आवेदन करेंगे और आपको तत्काल ही पासपोर्ट मिल जाएगा। तो ये कि आप 5,000 रुपये का पेनल्टी छोटी छोटी गलतियों की लेकर लगाते हैं, ये कहना गलत होगा। छोटी गलतियां वो आपको देखने में छोटी हो सकती हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि गलती तो गलती है, और एक अंतर्राष्ट्रीय दस्तावेज के लिए अगर आप छोटी गलती कर रहे हैं तो गलती है, वो छोटी नहीं है। सर, कई दर्शक मित्रों का ऐसा कहना है कि पासपोर्ट बनाने के लिए फी 1500 रुपये, परंतु हम कोई गलती करते तो उसका पेनल्टी 5,000 रुपये।
ये हमारे पासपोर्ट एक्ट में प्रावधान है ऐसा और गलती क्यों करें मैं ये नहीं समझ रहा हूँ, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, है ऐसा, लेकिन ये बिल्कुल सही है, उचित है, क्योंकि ये समझ पाना कि जानबूझकर कोई गलत पासपोर्ट प्राप्त करना चाह रहा है या उससे गलती से वो इन्फॉर्मेशन चला गया, ये थोड़ा कठिन है निश्चित रूप से। इसलिए अगर दंड का प्रावधान हो तो कम से कम इतना होना ही चाहिए, मेरे ख्याल से तो ये ज़्यादा होना चाहिए, ताकि लोग गलत इन्फॉर्मेशन ना दें। जब आप पासपोर्ट दफ्तर आ रहे हैं तो सही इन्फॉर्मेशन के साथ आए, सही इन्फॉर्मेशन दें, आपको बिल्कुल सही पासपोर्ट मिले। सर, कई दर्शक मित्रों ऐसा बता रहे हैं कि भाई हम लोग कोई एप्लीकेशन करने वाला डाउट के पास जाते तो वो गलती कर देता है हमारे नाम लिखने में या डेट ऑफ बर्थ लिखने में, तो उसका जुर्माना हमको क्यों भुगतना? अगर आप किसी कुएं में कूदें, खुद कूदें, या आपको कोई धक्का दे दे या जानबूझकर उतरे, चोट आपको, क्षति आपको होगी, मैं ये कह रहा हूँ। वही बात है कि अगर आप क्यों जाते हैं किसी तीसरे व्यक्ति के पास, आजकल हर कोई कंप्यूटर से बहुत कन्वर्सेंट है, मोबाइल से बहुत कन्वर्सेंट है, हमारे ऐप्स हैं, हमारा जो वेबसाइट है वो बहुत ही कन्वर्सेंट है वेबसाइट, और उस पर आप जाके लॉगिन करके अपना फॉर्म खुद भर सकते हैं। अगर खुद भरेंगे तो गलतियां नहीं होंगी, एक आध मिस्टेक होगा हम सुधार लेंगे, लेकिन गलतियां नहीं होंगी ये निश्चित मैं कह सकता हूं, अगर खुद आप फॉर्म भर रहे हैं। लेकिन आप किसी और के थ्रू भरवाएंगे तो वो कई लोगों के फॉर्म भरता होगा, उसमें वो गलतियां कर सकता है, जान के अनजाने में, जल्दी में, चाहे जैसे भी गलती हो, गलती कर सकता है, और उस गलती से आपका एक अंतर्राष्ट्रीय दस्तावेज जो आपके लिए बन रहा है उसके लिए नहीं बन रहा, वो गलत हो सकता है, वो खराब हो सकता है, और आपकी यात्राएं जो है वो आपको परेशानी में डाल सकती है। तो ऐसे में आप तीसरे व्यक्ति के पास जाएं ये उचित नहीं लगता मुझे, आपको स्वयं ये भरना चाहिए। फिर भी आप किसी के पास जाते हैं तो खुद देख लें कि जो डिटेल्स उसने भरा है, जो उसमें आवेदन में आपके जो जानकारियां दी गई हैं वो बिल्कुल सही, सटीक और उचित हैं, ये आपको स्वयं ही इसको इंश्योर करना पड़ेगा, क्योंकि ये और कोई नहीं इंश्योर कर पाएगा। और अगर आप पासपोर्ट ऑफिस के पास गलत इन्फॉर्मेशन से गए तो निश्चित रूप से आपके लिए समस्या हो सकती है। सर, ऐसा भी सुनने में आया कि डेट ऑफ बर्थ चेंज कराना है, देख लो तरीके, मैंने अभी अप्लाई किया कि 10 फरवरी 74, तो अभी मैंने सोचा कि नहीं, अभी मेरा 10 फरवरी नहीं है, मेरे फादर ने गलती से बहुत साल पहले पासपोर्ट बनाया था, 20 साल पहले, तो गलती से लिख दिया था, पहले कोई देखते नहीं थे, पासपोर्ट ऐसे ही बन जाते, मगर अभी ओरिजिनल मुझे बर्थ डेट पता चला कि भाई मेरा बर्थ डेट ये है, तो उसको चेंज करवाने के लिए भी कई लोग आते हैं, मगर उसके लिए भी बहुत परेशानी है, तो ये क्या करें? बहुत बहुत उचित प्रश्न है, और आज के लिए, आज के संदर्भ में सबसे विचारणीय प्रश्न यही है। डेट ऑफ बर्थ जो है वो पर्सनल पर्टिकुलर का अहम हिस्सा है, अहम भाग है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और डेट ऑफ बर्थ किसी का चेंज नहीं होता है। एक बार आप अगर आपका बर्थ हुआ है तो वो उसी समय हुआ, उसी जगह हुआ, उसमें परिवर्तन की कोई गुंजाइश नहीं है। होता क्या है, स्कूल में जब आप एडमिशन लेते हैं तो आपके स्कूल के दस्तावेजों में हो सकता है त्रुटि से या किसी कारण से कुछ डेट ऑफ बर्थ लिख दिया गया या अनजाने में लिख दिया गया, उस डेट ऑफ बर्थ को आप कैरी कर जाते हैं आगे। आपने एक पासपोर्ट ले लिया, पासपोर्ट लेके जब आपको समझ में आया आप ठीक करा लेते, नहीं कराते हैं, आप 10 साल तक पासपोर्ट को रखते हैं, उसके बाद दूसरा 10 साल तक, तीसरी 10 साल तक, उसके बाद अचानक फॉर वॉट एवर रीजन, किसी भी कारण से आपको लगता है कि नहीं, ये मेरा डेट ऑफ बर्थ गलत है, ये उचित नहीं दिखता। डेट ऑफ बर्थ गलत नहीं हो सकता, अगर इतने दिनों तक, इतने सालों तक आप उस डेट ऑफ बर्थ के साथ एक अंतर्राष्ट्रीय दस्तावेज को लेकर चल रहे हैं और आप उसे बदलना चाहें तो ये उचित नहीं लगता। इस चीज को हाईकोर्ट ने भी देखा और इस चीज को हमारे मंत्रालय ने भी देखा, और उसके बाद एक निर्णय ये लिया गया जो नियम में डाल दिया गया है अब, कि 5 साल के बाद, 5 साल तक आपके डेट ऑफ बर्थ या प्लेस ऑफ बर्थ में कोई त्रुटि हो तो आप उसे ठीक करा लें, देख के उतना समय जेन्युइन और रीजनेबल टाइम। आपका ये कहना है कि 5 साल तक मैं पासपोर्ट इश्यू हुआ है उसके 5 साल के अंदर मुझे चेंज करवाना है, हाँ, 5 साल के बाद मैं जाऊंगा तो वो पॉसिबल नहीं है सर। 5 साल के बाद अगर आप रख रहे हैं मतलब कि वो डेट ऑफ बर्थ सही था, और उसके आधार पर और भी कई अथॉरिटीज हैं जिसने आपको कई बेनिफिट्स दिए होंगे, जिसने आपके कई आइडेंटिटीज बनाए होंगे वगैरह, तो अब उसको चेंज कर देना पासपोर्ट में उचित नहीं है। तो 5 साल तक में अगर आप करा लेते हैं तो रीजनेबल टाइम माना गया उसको, उसके बाद टाइम रीजनेबल नहीं है। एक बात जरूर है कि अगर मान लीजिए त्रुटिवश ऐसा हुआ है, त्रुटियां सुधारी जा सकती हैं कभी भी, लेकिन अगर त्रुटि आपका बर्थ सर्टिफिकेट में बनाने में हुआ है, उस जिसके आधार पर आपका पासपोर्ट बना है, तो पहले बर्थ सर्टिफिकेट की त्रुटि सुधारें आप। लेकिन जिस बर्थ सर्टिफिकेट के आधार पे आपने पासपोर्ट 10 साल तक रखा, अब अगर आप उस बर्थ सर्टिफिकेट को भी सुधरवाने जा रहे हैं तो बहुत उचित नहीं दिखता है।
इसलिए 5 साल का जो नियम है वो ठीक है। आपने जो दस्तावेज, इसमें नियम यही है कि आपने जो दस्तावेज दिया अगर उसके हिसाब से आपको दिया गया है डेट ऑफ बर्थ, तो आपका डेट ऑफ बर्थ 5 साल के बाद चेंज नहीं किया जाएगा, परिवर्तित नहीं किया जाएगा। हाँ, अगर उसको जो आपने दस्तावेज दिया किसी कारणवश क्लरिकल मिस्टेक से, लिखने की गलती से वो डेट ऑफ बर्थ गलत हो गया, કેટલાક દર્શક મિત્રોના ફોન આવી રહ્યા છે, કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબ આપણે એમના જોડે પણ વાતચીત કરીશું। હા જી, કોણ બોલો છો? હેલો હેલો, વી બચકાની વાલા બોલું છું। કોણ બોલો? પ્રેમલભાઈ। હા બોલો પ્રેમલભાઈ, શું સમસ્યા હતી? અમારી સમસ્યા એ છે કે એક્ચ્યુઅલી મારો તો પાસપોર્ટ બની ગયેલો છે, બરાબર, મારી વાઇફ નો ને મારા સન નો પાસપોર્ટ નથી બનતો, બરાબર। તમે એપ્લિકેશન કરી છે અને પાસપોર્ટ ઓફિસ તમને ઇશ્યુ નથી કરતી, શું સમસ્યા? ના ના, મારા વાઇફ નો બધા નો ડોક્યુમેન્ટ સા મુકેલા જ છે ઓલરેડી, ને એ લોકો તાજરી ઉડનાવર ને પેલી જે આપની ઓફિસ છે ને જે, આ તો બધું પાસ કરી જ ગયેલું છે। અચ્છા, મેં ડાયવોર્સ માં બી ઓરિજિનલ કાગળ મુકેલા જ છે। ડાયવોર્સ થયા છે તમારા, બરાબર? ને મારા તો 3 પાસપોર્ટ છે એકચ્યુઅલી, અત્યારે હું 1980 ગયેલો લંડન, ત્યાર પછી મારા 3 પાસપોર્ટ છે ને હું લંડન 4 વર્ષથી આવ્યો છું। અચ્છા, હમણાં કોનો પાસપોર્ટ નથી બનતો? હમણાં મારી વાઈફ નો નથી બનતો, ને મારા પહેલી વાઈફ તમારી હતી, એમના છૂટાછેડા થયા છે, એમના ડોક્યુમેન્ટ રજૂ કર્યા હતા? A to Z ડોક્યુમેન્ટ રજૂ કર્યા છે। ઓકે ઓકે, ચાલો, A to Z ઓરિજિનલ ડોક્યુમેન્ટ રજૂ કરેલા છે બધા। ઓકે, બરાબર, પહેલા મહિનાની 6 તારીખ આપેલા છે મેં ડોક્યુમેન્ટ બધા રા કરી। ઓકે સર, થેન્ક યુ। ને એકચ્યુઅલી મારી વાઈફ નો પાસપોર્ટ કેમ નહીં બનાવે, કારણ કે મારામાં તો મારી વાઈફ નું નામ આવી જ ગયેલું છે ઓલરેડી, મારા સન માં બી મારું નામ આવી ગયેલું છે, એટલે મારી જે પહેલી પહેરી નો તો કોઈ છોકરો છે નહીં આવ્યો। ઓકે સાહેબ, પાસે હું સવાલ લઈ લઉં છું અને જવાબ પૂછી લઉં છું, બરાબર, તમે જો હા, એટલે મેં કીધું આ આવી રીતના કેવી રીતના ચાલે। ઓકે, નિત્યાનંદજી, મેને ભી દેખા કે કઈ સાલો સે એક યે સમસ્યા હૈ કે કિસી કી ફર્સ્ટ વાઇફ હોતી હૈ ઉસકે બાદ કુછ ઘર કંકાસ યા કુછ ભી કારણસર ફર્સ્ટ વાઇફ કો ડાઇવોર્સ હોતે ઓર સેકન્ડ વાઇફ આતી હૈ। અભી પાસપોર્ટ કે અંદર ફર્સ્ટ વાઇફ કા નામ ચલ રહા હૈ, અભી સેકન્ડ વાઇફ આ ગઈ હૈ, કોર્ટ મે ભી ડિસિઝન લે લિયા હૈ, છૂટાછેડા હો ગયા, એફિડેવિટ કર લિયા હૈ, કોર્ટ કે સબ ડોક્યુમેન્ટ આ ગયે, ફિર ભી વો પાસપોર્ટ કે અંદર સેકન્ડ વાઇફ કા નામ ઉસકો દાખલ કરના હૈ, उसके लिए बहुत ही कठिन समस्या, ऐसा लोग बताए। बिल्कुल बिल्कुल कठिन समस्या नहीं है, बिल्कुल सरल है, केवल इसको समझने की कि समझने का फेर है। इसको हम लोग कॉम्प्लेक्स केस कहते हैं। कॉम्प्लेक्स केसेस होते हैं जैसे डिवोर्स का केस हो गया, एडॉप्शन का केसेस हो गया, कोर्ट केस किसी पे चल रहा है, क्रिमिनल केस चल रहा है, उस तरह का हो गया, या ऐसा कोई इमरजेंसी सर्टिफिकेट पे ट्रैवल कर लिया है उसका केस, ये कॉम्प्लेक्स केसेस में आते हैं। तो ये भी एक कॉम्प्लेक्स केस है। पासपोर्ट ग्रांट करने के लिए जो सामान्य ग्रांटिंग है, मैं उसकी बात करूं तो वो आपका पासपोर्ट सेवा केंद्र पे ही हो जाता है सामान्य ग्रांटिंग। जो कॉम्प्लेक्स केसेस होते हैं उसके लिए जो वहां ग्रांटिंग ऑफिसर्स हैं वो ऑथराइज नहीं है, तो उसको पासपोर्ट इशूइंग अथॉरिटी के पास वो रेफर करते हैं। पासपोर्ट इशूइंग अथॉरिटी उतनी जल्दी निर्णय नहीं ले सकता है जैसे जो ग्रांटिंग ऑफिसर देखते हैं, और सारे अगर दस्तावेज साफ हैं आपके तो उसी समय आपको पासपोर्ट दे दिया जाता है। लेकिन जब आप पासपोर्ट इश्यूइंग अथॉरिटी के पास आते हैं तो वो दूसरा अथॉरिटी होता है जो कि पूरे डिटेल में इसको देखता है, जिसमें कोर्ट केसेस इन्वॉल्व है। आपने जो कहा इसमें डाइवोर्स का केसेस, वो डाइवोर्स केस भी इसी में इन्वॉल्व है, कॉम्प्लेक्स केसेस। तो पहले तो कि प्रक्रिया उसकी बदल गई, वो वहां से यहाँ आया, और यहाँ पे आने के बाद मतलब पासपोर्ट कार्यालय में जो उमरा में है उस कार्यालय में फाइल आ गई। वहां आने के बाद उसमें जो डॉक्यूमेंट्स लगे हुए हैं उनका अध्ययन किया जाता है, उनको देखा जाता है उसमें क्या कमी है और क्या नहीं है। डिवोर्स केस में कोर्ट का आदेश होना जरूरी है, यानी फैमिली कोर्ट अगर डिवोर्स ग्रांट कर देती है तभी डिवोर्स माना जाता है, अदरवाइज डिवोर्स नहीं हुआ। तो डिवोर्स जनरली जो लोग आते हैं वो एक एग्रीमेंट लेके आते हैं कि डिवोर्स हो गया। डिवोर्स और एग्रीमेंट दोनों अलग अलग चीज है। हमारे यहाँ एग्रीमेंट शादी हो सकता है लेकिन एग्रीमेंट डिवोर्स नहीं हो सकता, वो एक कोर्ट ही डिवोर्स करता है। अगर किसी का डिवोर्स हो गया तो उसको कोर्ट का आदेश ले आना जरूरी है। कोर्ट के डिवोर्स के आदेश के बाद वो फिर शादी कर सकते हैं, तो उनको मैरिज सर्टिफिकेट लाना जरूरी है। अगर डिवोर्स का ऑर्डर है और मैरिज सर्टिफिकेट है सही नाम में,
तो उन्हें कोई परेशानी नहीं है, हम दूसरे नाम मतलब उनका स्पाउस नेम हम चेंज कर देते हैं, डाल देते हैं। सर नित्यानंद साहब, मुझे भी जहाँ तक पता है मतलब कि ये यही इश्यू पे कई लोगों की फाइल्स अभी भी आपके ऑफिस में अटकी हुई है, बार बार वो आपके विप्लोद ऑफिस पे आते हैं, उनको कोई रिस्पांस नहीं देने में आता है। कई लोग मेरे पास भी आते हैं चैनल पे कि भाई आप बताइए थोड़ा ये क्या समस्या है, हमने कोर्ट से एफिडेविट करवा लिया है, कोर्ट ने हमको ऑर्डर दिया है, सब आपके यहाँ सबमिट हो जाता है, फिर भी उनको पासपोर्ट इश्यू करने में नहीं आता, ऐसी फरियाद आ रही है। ऐसा कोई केस नहीं है जब उनका ऑर्डर आ जाए और उसको एग्जामिन करने के बाद हम पासपोर्ट हम कब नहीं देते हैं, जब उनका ऑर्डर क्लियर नहीं हो, ऑर्डर प्रॉपर नहीं हो। अगर उनको ऑर्डर प्रॉपर उनका कोर्ट ने कह दिया कि हाँ आपका डिवोर्स हो गया, तो ऐसे केस में कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत सिर्फ उस केस में आती है जब कोर्ट ने क्लियर ऑर्डर्स नहीं किया, या वो कोर्ट के ऑर्डर के बजाय कोई और दस्तावेज लेके आ जाते हैं, जैसे वो एफिडेविट लेके आ जाते हैं वगैरह, और उसी को वो समझते हैं कोर्ट का आदेश हो गया। ऐसा नहीं, कोर्ट का क्लियर ऑर्डर होने पे कभी दिक्कत नहीं होती है, और मुझे नहीं याद है कि ऐसा कोई प्रकरण हमारे यहाँ पेंडिंग भी रहे ज्यादा समय तक। एक बात जरूर है, चूंकि वो कॉम्प्लेक्स केस की श्रेणी में आता है तो उसका नंबर आने में ज्यादा समय लग सकता है। जब उसका नंबर आता है, उसका नंबर आने के बाद हम उनको एक चिट्ठी जारी करते हैं, शो कॉज नोटिस भेजते हैं, जिसका वो जवाब देते हैं और हम उन्हें पासपोर्ट दे देते हैं। उसमें थोड़ा विलंब जरूर हो सकता है, लेकिन उनको पासपोर्ट मिलता है। इसमें क्वेश्चन दर्शक मित्र, आपने कुमार नित्यानंद साहब साथ बातचीत कर रहे थे, तमारा पण कोई पासपोर्ट ना लगता प्रश्न हो तो चैनल स्क्रीन पर देखा था फोन नंबर पर तमे फोन करीने साहब ने प्रश्न पूछे। सर ये इश्यू पे मैं बाप से बात करना चाहता हूँ कि शायद फर्स्ट वाइफ से डाइवोर्स हो गया है, सेकंड वाइफ अभी उन्होंने लेके आए है बराबर, उसके बाद फर्स्ट वाइफ का जो बच्चा है उनके नाम चेंज कराने में बहुत ही समस्या उसके बारे में भी आ रही है कि भाई फर्स्ट वाइफ का मेरा जो बेटा है उसके लिए अभी मुझे क्या करना है, अभी वो सेकंड वाइफ आ गई तो फर्स्ट वाइफ के बेटे के अंदर भी उनका नाम मुझे डालना है, तो वो भी एक समस्या है और उसके लिए भी आपको डॉक्यूमेंट लाना है, ऐसा आपके ऑफिस से बताया जाए। बिल्कुल, देखिए ये भी एक कॉम्प्लेक्स केस है, एडॉप्शन का केस हो सकता है या फिर सेकंड सबसिक्वेंट मैरिज का हो सकता है। एक जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि माँ और बाप ये किसी के भी ये खून का रिश्ता होता है, ये नहीं बदलता है। जो हमारा मैरिज है वो रिश्ता बदल सकता है, डिवोर्स मैरिज में हो सकता है लेकिन बर्थ में डिवोर्स की संभावना नहीं है। तो जो बायोलॉजिकल पेरेंट्स हैं वो फॉर ऑल टाइम्स टू कम्स वही उस बच्चे के पेरेंट्स हैं, इसमें कोई संदेह नहीं। इसलिए पहला जो हमारा नियम है वो ये है कि जो बायोलॉजिकल पेरेंट्स हैं हम उन्हीं का नाम डालते हैं। अगर वो लीगली वैलिडली मैरिड हैं तो हम मैरिज सर्टिफिकेट लेते हैं, मे बी कि वो वैलिडली मैरिड ना हो उस समय तक फॉर वट एवर रीजन, जैसे पहले से डिवोर्स नहीं हुआ और उन्होंने दूसरी शादी कर ली तो वैलिड मैरिज नहीं होगा। लेकिन ऐसे केस में भी जो बायोलॉजिकल पेरेंट्स हैं वो उस बच्चे का अधिकार है उनका नाम अपने माँ बाप के नाम के जगह पर रखने का, वो उसकी आइडेंटिटी है और हम उसकी आइडेंटिटी को नहीं छेड़ सकते, ये उसका अधिकार है अपना। अब होता क्या है कि बिल्कुल नवजात बच्चा है जब, उस समय या तो डिवोर्स हो जाता है और माँ बाप अलग अलग हो जाते हैं, बच्चा किसी एक के साथ चला जाता है, वैसे में परेशानी आती है कि दूसरे का नाम उसके साथ रखें, जनरली पेरेंट्स नहीं रखना चाहते। ऐसे केस में वो एडॉप्शन का सॉल्यूशन रखना चाहते हैं, लेकिन एडॉप्शन का जो लॉ है वो फॉलो नहीं करते हैं। एडॉप्शन इंडिया में एक्ट है, जुवेनाइल एक्ट, जिसके अंतर्गत एडॉप्शन हो सकता है, वो एक्ट फॉलो नहीं करते हैं, वो एक एग्रीमेंट बना लेते हैं कि ये हमारा एडॉप्शन हो गया, उससे परेशानी आती है। उससे हमें जो नाम है पेरेंट्स का नाम उसको चेंज करने में परेशानी आती है। अगर आप प्रॉपर एडॉप्शन करते हैं, लीगल एडॉप्शन जो कहलाता है, और वो पेपर्स ला के देते हैं, हमें कोई परेशानी नहीं है एडॉप्टेड पेरेंट्स का भी नाम देने में, प्रोवाइडेड उसका कोर्ट का ऑर्डर हो, प्रॉपर एडॉप्शन हो तो हम दे देते हैं। लेकिन जनरली लोग उसको अवॉइड करते हैं और चाहते हैं कि पासपोर्ट में अडॉप्टेड पेरेंट्स का नाम फॉर वॉट एवर रीजन आ जाए, वहाँ थोड़ी परेशानी आती है। बर्थ सर्टिफिकेट्स में भी इस तरह की परेशानी आती है बनवाने में, तो उसको लोगों को खुद ध्यान देना होगा और डॉक्यूमेंट्स ने तैयार कराने होंगे इस संदर्भ में। आपने अभी बात की कि भाई कई समस्या आ रही है, मगर मैंने ऐसा भी सुना है कि कई लेडीज के पास पहला बच्चा होता है तो भाई डाइवोर्स होने के बाद हस्बैंड बोलता है कि भाई ठीक है पहला बच्चा है आपके पास भी रख सकती हो, वो बड़ा होता है उसके बाद वो लेडीज आती है आपके यहाँ कि भाई मुझे उसके फादर का नाम मेरे पासपोर्ट के अंदर उसका नहीं चाहिए, तो उसके लिए क्या बता रहे आपके पासपोर्ट के लिए क्या नियम? नियम तो सीधा है कि बायोलॉजिकल पेरेंट्स का ही नाम हो सकता है,
इसमें कोई संदेह नहीं है। हाँ, अब अगर जो उनके सबसीक्वेंट जो गार्जियन हैं वो उसके फादर के तौर पे आगे आना चाहते हैं, उसको अडॉप्ट करना चाहते हैं, तो उनको अडॉप्शन का प्रोसीजर फॉलो करना चाहिए। अडॉप्शन का प्रोसीजर, अडॉप्शन करेंगे, कोर्ट का ऑर्डर ले लेंगे, कोर्ट एक बार ऑर्डर कर देता, हमें कोई परेशानी नहीं, उसके बाद तो उनको उनका नाम आ सकता है पेरेंट्स में, लेकिन वो अडॉप्शन प्रोसीजर हैज टू बी फॉलो करना। हेलो हेलो, हाँ दो मिनट चालू रखना मैडम। हेलो हेलो हेलो, हाँ जी बोलिए मैडम। हाँ आ रहा है, आ रहा है। आपने वो सब डॉक्यूमेंट परफेक्ट रखे फिर भी रुका है आपका केस, कब किया था वो एप्लीकेशन? 1/6 को। हाँ ठीक है ठीक है। नितिन सब, एक महिला का फोन था कि मैंने ये सभी डॉक्यूमेंट रजू की है 1/6 को, फिर भी हमारा पासपोर्ट अभी तक आ नहीं पाया। बिल्कुल सही है, 1/6 को इन्होंने रखा होगा। इनफैक्ट आपको मैं बताऊं तो जिस समय मैंने ज्वाइन किया था 2012 के भी एप्लीकेशंस लोगों ने किए हुए थे और उनका पासपोर्ट भी नहीं पहुंचा था, और संभव है कि आज जिन लोगों ने एप्लीकेशन किया हो उसमें एक आध लोग ऐसे हों जिनको कि कई दिनों तक, कई महीनों तक पासपोर्ट ना मिल पाए। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये है, हम जब एप्लीकेंट्स जब आते हैं एप्लीकेशन करने के लिए, हम बतौर एप्लीकेंट जब आते हैं एप्लीकेशन तो अपनी तरह से सोचते हैं कि हमने अपने डॉक्यूमेंट्स पूरे कर दिए, लेकिन उन दस्तावेज वो पूरे हैं कि नहीं ये देखने का काम पासपोर्ट कार्यालय का है, और वो पासपोर्ट कार्यालय में जब डॉक्यूमेंट्स कम पाए जाते हैं या त्रुटिपूर्ण पाए जाते हैं तो हम उन्हें पासपोर्ट नहीं दे पाते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि जब नॉर्मल केस होता है तो वो तुरंत मिल जाता है पासपोर्ट, लेकिन जैसे ही ये कॉम्प्लेक्स केसेस का मैटर आता है उसकी प्रक्रिया बदल जाती है। हेलो हेलो, हाँ जी सर, मैं राहुल बोल रहा हूँ। हाँ जी बोलिए सर। आई एम फुली सैटिस्फाइड विद योर इंटरव्यू। पर मेरा एक सवाल है सर आपसे, छोटा सा। बोलिए सर। जब भी आप कभी पासपोर्ट ऑफिस जाते हैं तो आपका जो जो वहाँ पे जो लड़की जो पेपर चेक करते हैं वो कभी अपने को सपोर्ट नहीं करते कोई भी चीज के लिए। किस चीज के लिए? डॉक्यूमेंट चेक करने के? अगर डॉक्यूमेंट थोड़ा सा गलत हो गया। हेलो, हाँ जी हाँ जी। थोड़ा भी डॉक्यूमेंट गलत हो गया तो ऐसा डराते हैं जैसे कोई क्राइम ब्रांच की ऑफिस में आए हम। अच्छा, ऐसा क्यों सर? आपका इतना अच्छा कोऑपरेट आ रहा है तो आपके आपके जो नीचे जो काम करते हैं अधिकारी वो क्यों ऐसा मिसबिहेव करते हैं पब्लिक से, आप पब्लिक से? बिल्कुल बिल्कुल, मैं इस पर आ रहा हूँ। बहुत सही प्रश्न पूछा आपने। इस आपसे पहले मैं पिछले प्रश्न का जवाब दे लेता हूँ, है ना, जिसमें डिले मई में किसी लेडी ने एप्लीकेशन किया और वो अभी तक नहीं हुआ है। कारण इसके पीछे है कि जब दूसरे क्यू में आ गए तो उस क्यू में हम एक एक करके हर किसी का एप्लीकेशन एनालाइज करते हैं पूरा, और उस फिर उनको एक शो कॉज नोटिस या उनको एक लेटर भेजते हैं कि आप में ये कमी है, वो पूरा कराते हैं, फिर वो दूसरे क्यू में खड़े हो गए, फिर उस क्यू को हम क्लियर करते हैं। तो जनरली इस क्यू को क्लियर होने में 2 से 3 महीने तक का समय लग सकता है। कई बार एप्लीकेंट रेस्पॉन्ड नहीं करते हैं, देर से रेस्पॉन्ड करते हैं, उनको चिट्ठी देर से मिलती है, या वो कहीं आउट ऑफ स्टेशन होते हैं, या वो उन डॉक्यूमेंट्स की व्यवस्था ही नहीं कर पाते हैं। इस कारण से पासपोर्ट के कई एप्लीकेशंस होल्ड पे पड़े रहते हैं। एप्लीकेंट्स को लगता है उन्होंने अपना काम कर दिया, जबकि सच्चाई ये होती है कि अभी तक उनके दस्तावेज पूरे नहीं हुए होते हैं या उनका टर्न नहीं आया होता है नए क्यू में, और उसके चलते उन्हें पासपोर्ट नहीं मिल पाता है। तो हम समय समय पर पुनरीक्षण कराते रहते हैं अपने सारे फाइल्स का, और उसके हिसाब से पत्र भिजवाते रहते हैं या पासपोर्ट ग्रांट कराते रहते हैं। इसलिए मई तक का अगर इनका नहीं आया है तो मैं उम्मीद करता हूं
कि एक दो महीने, एक महीने के अंदर इनका पासपोर्ट पहुंच सकता है। मई तक का तो निश्चित रूप से मैं पेंडेंसीज खत्म करने के लिए या तो फाइलें बंद करा रहा हूं या उनसे दस्तावेज मंगा रहा हूं, तो वो मिल जाएगा। अब आते हैं ये दूसरा प्रश्न जो आपने पूछा था कि वहां के स्टाफ क्यों नहीं कोऑपरेट करते। थोड़ा इसको हम लोग थोड़ा हम लोग इसको इस तरह से समझें कि जो स्टाफ है वहां वो सुबह से आकर और आखिरी तक रहता है, हर किसी से वो एक ही तरह से बिहेव करने की कोशिश जरूर करता होगा क्योंकि लोगों में वो अंतर नहीं कर सकता है, फिर भी कभी कभी कुछ आवेदकों के साथ, कुछ एप्लीकेंट्स के साथ कुछ समस्याएं हो जाती हैं। जो आपने कहा कि डॉक्यूमेंट्स कम होते हैं तो वो डराते हैं, हर समय हम प्रयास ये करते रहते हैं कि डॉक्यूमेंट्स कम हो तो बताया जाए कि क्या क्या कमी है डॉक्यूमेंट में, लेकिन जो एप्लीकेंट्स आते हैं वो उस चीज को अगर उसी तरह से ग्रहण करें, समझें, तब तो आसान हो जाता है ये, लेकिन ऐसा होता नहीं है। वो अपना तर्क देना शुरू करते हैं और जहां क्लियर डॉक्यूमेंट्स की जरूरत हो वहां तर्क से काम नहीं चलता, वहां डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होती है। ऐसे में धीरे धीरे मानसिक तौर पे हो सकता है वो आपको स्पष्ट करने के तरीके को कुछ इस तरह प्रस्तुत करते हो कि आपको अच्छा नहीं लगता हो, लेकिन सच्चाई यही है कि सारा दिन जब वो समझाते रहते हैं और कई एप्लीकेंट्स नहीं समझते हैं तो एक दूसरे के प्रति थोड़ी रवैये में परिवर्तन आ जाता है। हम लोग हमेशा प्रयास करते हैं कि आपको ऐसी परेशानी ना आए, इस तरह की दिक्कतें ना आए, और इसके लिए हम अपने एप्लीकेंट्स को बताते भी रहते हैं समय समय पर किस तरह से बिहेव करना है, किस तरह से बात करना है दूसरों के साथ। लेकिन मैं आग्रह करूंगा अपने एप्लीकेंट से भी कि अगर आप दस्तावेज अपने सही लेकर आएंगे, दस्तावेज ठीक लाए, या फिर ये जो पहले प्रथम दृष्टि में ये जो आपको बता रहे हैं उसको समझ लेंगे, आर्ग्यू करने की बजाय, उनसे डिस्कस करने की बजाय आप समझने की कोशिश करें कि वो क्या कहना चाह रहे हैं, तो शायद ज्यादा अच्छा होगा और ज्यादा सरल भी होगा। नित्यानंद साहब, दूसरा एक दर्शक मित्र का फोन है। हाँ जी, हेलो, कट है जी। सर, एक दर्शक मित्र का फोन है कि राजू भाई बर्ताना, वो बता रहे कि मुझे कनाडा का वीजा लेना है मगर मेरा पासपोर्ट 2017 में पूरा हो रहा है। अभी मैं वीजा के लिए जाऊंगा तो मुझे एक साल का ही वीजा मिलने वाला है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए? अभी एक साल बाकी है पासपोर्ट पूरा होने को और रिन्यू कराना है मुझे एक साल पहले, तो उसका क्या सोल्यूशन? मैं आपको राजू भाई ये बता से बिल्कुल पहले तो मैं राजू भाई को ये बता दूं कि वीजा मैटर हमारा नहीं, हमारा मैटर पासपोर्ट से है, तो रिन्यूअल की बात मैं जरूर बता सकता हूं आपको। पासपोर्ट जब तक वैलिड है उसके एक साल पहले आप उसको रिन्यू करा सकते हैं, एक साल का बचा रहे तब आप रिन्यू करा सकते हैं, लेकिन उसके बाद आप रिन्यूअल अगर कराना चाहेंगे, उसके पहले कराना चाहेंगे, तो वो हमारे नियमों में कवर नहीं होता, इसलिए हम मना कर देते हैं। तो कोई परेशानी नहीं है, आप या तो इंतजार कर लें जब एक साल से कम की अवधि बची हो तभी पासपोर्ट रिन्यू कराएं, और नहीं तो फिर वीजा उतने समय का ले लें जितने समय का आपको मिलता है, क्योंकि नियम यही है और जो नियम है उसको फॉलो करना शायद ज्यादा आवश्यक है। सर, नित्यन सर, मैं ऐसा बता रहा हूँ कि भाई एक साल बाकी है, मुझे एक साल पहले रिन्यू कराना है, जो फी होगा वो तो मैं देना राजी हूँ, मगर एक साल पहले मुझे रिन्यू कराना तो हो सकता है कि नहीं? क्या नियम है? इसके कई कारण होते हैं लोगों को रिन्यू कराने के, वीजा रिजेक्ट हो गया, वो आ जाते हैं नया पासपोर्ट बना दो। आप समझिए ये कि 10 साल के लिए एक दस्तावेज आपको दिया गया है, आप अगर आप ही बार बार आते रहेंगे तो सिस्टम पर लोड बढ़ता है और फिर आपके पास जितने पासपोर्ट्स आते जाएंगे उनको एक साथ लेके आपको घूमना पड़ता है, वो आपके लिए भी समस्या है। उसमें से कोई एक पासपोर्ट गुम हो जाए, खराब हो जाए, आपके लिए दूसरी समस्या बन जाती है, लिंक नहीं मिलता उस पीरियड में, आप कहाँ थे, क्या किया, इमिग्रेशन में परेशानियां आती हैं। तो इसलिए 10 साल का अगर दस्तावेज दिया गया है तो क्यों नहीं 10 साल उसको चलाएं, और वीजा ऐसा चीज तो है नहीं, आप एक बार वीजा 10 साल का लेंगे जरूर, लेकिन 10 साल के लिए नहीं जा रहे हैं आप एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए ही जा रहे हैं। तो इसलिए ये जरूरी नहीं है कि एक बार आप बहुत लंबा वीजा ले लें, जरूरी ये है कि जो वैलिडिटी है, जो नियम है, उसके हिसाब से चल के वीजा लें। सर, मगर ये कनाडा में ये सिस्टम है कि जहां तक वैलिडिटी होता है पासपोर्ट का वहां ही तक आपको वीजा, शायद आप ठीक कह रहे हैं, ऐसा है, ऐसा है? हाँ, शायद आप ठीक कह रहे हैं। नित्यानंद साहब, दूसरे दर्शक मित्र का फोन। हेलो हेलो, हाँ जी बोलिए बहन। हेलो, हाँ जी बोलो। सर, मैं ऐसा पूछना चाहता हूँ, एक्चुअली मेरे बीबी का और मेरे लड़के का पासपोर्ट अभी 2-3 महीने से बनने के लिए दिया है वहाँ पे। एक्चुअली मेरा पासपोर्ट है ही, उसमें मेरी बीबी का नाम भी है पासपोर्ट में,
मेरे लड़के का नाम नहीं होगा उसमें, एक्चुअली बीबी का नाम है। मैं 3 बार लंदन भी जाके आ चुका हूँ और मेरी बीबी का पासपोर्ट अभी तक नहीं बना है। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सब डाइवोर्स का रख दिया है अंदर। जो आदमी अमेरिका रहता था वहां से मंगा के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट इधर से पॉट से निकाल के दिया, बाद में भी नहीं बन रहा और मेरे को जाना है जैन में लंदन। बिल्कुल बिल्कुल। आपने कब एप्लीकेशन किया था? एप्लीकेशन दिया था 1-6 को। अभी आपने आपका फोन आया था वही बंद है? अभी नेक्स्ट टाइम भी आपने फोन किया था उसके पहले भी? मेरी बीबी ने फोन किया था, अभी मैं दूसरी जगह पे बैठा हूँ, वहाँ मैंने देखा, वहाँ से मैंने फोन किया तुरंत। ठीक है, ओके, चलिए, ठीक है, आपकी बात मैंने सुन ली। देखिए, जो आपके बात से मुझे पता चला वो ये है कि डाइवोर्स आपका बाहर हुआ था और उस डाइवोर्स को आप यहाँ वैलिडेट कराना चाह रहे हैं। आपको बता दें, हर लैंड ऑफ लॉ एप्लीकेबल होता है, जहां आप रह रहे हैं वहां के नियम आप पर लागू होते हैं। हमारे देश में, हमारे देश के नियम कानून जो बने हुए हैं उस पे दूसरे देश का नियम कानून लागू नहीं होगा। तो जो डिवोर्स आपने लिया है वो अंडर द एक्ट्स ऑफ दैट कंट्री, जहां भी आपने लिया, बाहर लिया है, डेफिनेटली डिवोर्स इज अ डिवोर्स, मतलब डिवोर्स मतलब सेपरेशन हुआ, सेपरेशन हुआ आपका, वहां के स्टैंडर्ड के हिसाब से हुआ। इंडिया का स्टैंडर्ड और वहां का स्टैंडर्ड अलग हो सकता है, खास करके डिवोर्स के मामले में। तो इसलिए इंडिया में आपको इंडियन कोर्ट से उसको एक बार क्लियर कराना होगा, इंडियन कोर्ट को एग्री करना होगा कि द स्टैंडर्ड जो वहां लिया गया था, सेम स्टैंडर्ड पर डिवोर्स हम यहाँ मानने को तैयार हैं। अगर ये इंडियन कोर्ट कह देता है तो डिवोर्स आपका वैलिड है, तो कोई दिक्कत नहीं है उसमें। अदरवाइज क्या होता है कि डिफरेंट रीजंस होते हैं डिवोर्स के, बहुत आराम से डिवोर्स आपको बाहर मिल सकता है। इंडिया में हम उतने इजीली डिवोर्स उतना नहीं देखते हैं, क्योंकि यहाँ पे स्पाउस का जो होल्ड है, स्पाउस का जो राइट्स है दूसरे स्पाउस पे, वो ज़्यादा स्ट्रांग होता है। अकॉर्डिंगली आपको इंडियन कोर्ट का ऑर्डर की जरूरत पड़ सकती है जब आप इंडिया में अप्लाई कर रहे हैं। हेलो, हाँ सर, अभी आपने जो बोला ना कि अमेरिका में ही लिया है डायरेक्ट, मैंने टीवी ना आवाज बंद कर दिया, हमने ना सूरत में ही डाइवोर्स लिया है, अमेरिका में डाइवोर्स नहीं लिया, वो भी फैमिली कोर्ट में जो लिया था ना, तो आपने बोला कि वो जज के सामने साइन सिक्के होने चाहिए, वो भी मैंने वो पेपर्स लाके रखे, आपने जो बोले वही पेपर्स लाके रखे, मैंने अमेरिका में डाइवोर्स नहीं लिए, सूरत में ही लिए। अगर सूरत में अमेरिका गई नहीं, पहली बात तो यही है मैडम, अगर सूरत के फैमिली कोर्ट में आपने डाइवोर्स लिया है तो वो डाइवोर्स बिल्कुल वैलिड है। हाँ तो वही सर, मैंने पेपर्स रखे हैं आपके ऊपर। नहीं, बिल्कुल ठीक है, फिर आपको पासपोर्ट मिलना चाहिए, फिर आपको पासपोर्ट मिलना। देखिए, इंडिविजुअली जब तक मैं फाइल नहीं करूंगा मैं नहीं बता सकता कि क्या कमी है, लेकिन ये निश्चित है कि अगर आपने वो रखा है तो आपको पासपोर्ट मिलना चाहिए और वो मिले, ये निश्चित बता। और इसकी वजह से मेरे बेटे का भी पासपोर्ट क्यों रोक के रखा, मेरे को तो हाँ, देखिए बेटे के पासपोर्ट में क्या होता है कि आपका डिवोर्स एक इशू है और बेटे का कस्टडी दूसरा इशू है, यानी बेटे का पासपोर्ट हम दे किसको, हमें ये बेटा माइनर है और एक माइनर के हाथ में अगर पासपोर्ट है तो कौन भी लेके दे। अगर मैं क्या बोल रही हूँ सर, मेरी बात, दूसरा सवाल मेरा पूछ रही है आपसे सर, एक मिनट, मेरे हस्बैंड का जो रिन्यू पासपोर्ट करवाया है उसमें मेरा नाम अंदर आ गया है, तो अभी तो और क्या चाहिए, मैं वो समझ में नहीं आ रहा हूँ। कस्टडी ऑफ द चाइल्ड, उनके में मेरा नाम भी आ गया है। हाँ हाँ, बिल्कुल ठीक है, आप बता रही है जो वो ठीक है, लेकिन हमें जो चाहिए वो अलग है, ये समझे, आप क्या चाहिए वो ज्यादा इम्पोर्टेंट है। आप जो बता रही हैं, आपने जो सर बोले पेपर्स वही मैंने लाके रखे, उसके लिए मैंने 3 महीने में रुकी हूँ, 3 महीने रुकने के बाद में वापस मैंने पेपर्स रखे, ये सब निश्चित रूप से ऐसा है तो आपको पासपोर्ट मिल जाएगा। मैंने अप्लाई किया था और रिसीप्ट भी मेरे पास है। नहीं, वो आपके पास होगा, मैं जो पूछ रहा हूँ बच्चे का कस्टडी का ऑर्डर आपके पास है, बच्चे को कंट्री से बाहर मैंने किया है ना, वो लड़का ये सेकंड हस्बैंड का ही है, वो पहले वाले हस्बैंड से मेरे को कोई इश्यू ही नहीं है, पहली बात तो ये अमेरिकन। अच्छा, फिर तो ठीक है, फिर आपके केस में मुझे कोई दिक्कत नहीं लग रही है, आपको पासपोर्ट बिल्कुल मिल जाना चाहिए। दर्शक मित्रों, તમારા પણ કોઈ પ્રશ્ન હોય તો તમે પણ ચેનલની સ્ક્રીન પર દેખાતા ટેલિફોન નંબર ઉપર તમે ફોન કરીને કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબ સાથે વાતચીત કરી શકો। દર્શક મિત્રો, આપણે કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબ સાથે વાતચીત કરી રહ્યા છે પાસપોર્ટના લગતા પ્રશ્ન બાબતે। સુરત, તાપી, વલસાડ, વાપી તેમજ અન્ય વિસ્તારમાં ઘણા લોકોનો પ્રશ્ન છે કે પાસપોર્ટ ઓફિસ જાઓ
એટલે પાસપોર્ટ વહેલો મળતો નથી, જેના કારણે આપણે કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબને ચેનલ સુરતના સ્ટુડિયોમાં બોલાવ્યા છે અને તેમના ઘણા પ્રશ્નો છે લોકોના, તે બાબતે તેમના સાથે કેટલીક ચર્ચાઓ કરી રહ્યા છે. એક દર્શક મિત્રનો ફોન છે. સર, અભી એક દર્શક મિત્ર કા ફોન આયા હતા કે હલો બાર બાર એક હી સમસ્યા આ રહી હૈ કે ભાઈ ડાઇવોર્સ લિયા હૈ ઉસકે બાદ મુજે પાસપોર્ટ નહીં મિલ રહા હૈ, બચ્ચે કા પ્રોબ્લેમ હૈ, યે પ્રોબ્લેમ હૈ, યે સમસ્યા બહોત હી લોગો મે હૈ. મે માનતા હું જીતના ભી ડાઇવોર્સ વાલે મેટર હૈ વો સબકે પાસપોર્ટ અભી તક પેન્ડિંગ હી હોગે. બિલકુલ ઠીક કહે રહે હૈ આપ. યે વન હર ફાઇલ કા અલગ અલગ કારણ હોતા હૈ હોલ્ડ હોને કા, ઓર ઇસલિયે ઇન્ડિવિજ્યુઅલ્સ કો જવાબ દે પાના યહાં સે કઠિન હૈ. સિસ્ટમ મે સ્થિતિ કો દેખ કે હી હમ બતા સકતે હૈ. હેલો. હેલો. હા જી બોલો. એ બોલો વિકી ભાઈ છે. હા જી બોલો. અરે મસાય ભરે છે ને છેલ્લા 6 મહિના થી ઈ શેર કરાવ છે અને ત્યાં જાઉં છું તો પેલો એમ કે ઇન્કમ ટેક્સ ભરી આવો, પેલો જાય તો કે તા પાસપોર્ટ ઉપર ફીસ ભરી આવો, અમારે ઇમિગ્રેશન ચેક રિક્વેસ્ટ કઈ રીતે કરાવવાનું? અચ્છા, તમે કેટલું ભણ્યા છો બોસ? હવે 9મું ફેલ છે. અચ્છા, કેટલા વર્ષ થી ઇન્કમ ટેક્સ રિટર્ન ભરો છો? હજી કા પહેલા થી કોઈ કીધું છે કોઈ ભરો, કોઈ કીધું છે નથી ભરો, કોઈ સવાલ જવાબ કોઈ આપતું જ નથી. પાસપોર્ટ ઓફિસ જાત તો પેલો કે તાજા પેલો કે તો કે તાજા. ઓકે ઓકે, સાંભળો સાહેબ શું કહેવા માંગે છે. ઓકે ઠીક હે, મેં આપકો ECR કે બારે મેં ડિટેલ બતાતા હું. દેખિયે બહોત બહોત વેલિડ ઓર આજ કે ડેટ મેં મેરે ખ્યાલ સે ઇસ પે કઈ ક્વેરીઝ આ રહે હૈ ECR પે. ઇમિગ્રેશન ક્લિયરન્સ રિક્વાયર્ડ કહેલાતા હૈ ECR. વો હોતા ક્યા હૈ યે સમજ લે આપ. जब कोई आदमी यहाँ से किसी दूसरे देश में नौकरी करने के लिए जाता है तो ऐसे कंडीशन में उसको इमिग्रेशन करते हैं, एक कंट्री से दूसरे कंट्री जाना. अब अगर कोई आदमी बहुत पढ़ा लिखा नहीं हो, समझ उसकी नियमों की समझ कम हो, वहाँ जाकर बात करना और वहाँ की औपचारिकताएं निभा पाना इसमें सक्षम नहीं हो तो वो बाहर जाएगा तो उसका एक्सप्लॉयटेशन हो सकता है, ये संभव है. इसलिए कुछ कंट्रीज में, कुछ स्पेसिफिक कंट्रीज में जब कोई एम्प्लॉयमेंट के पर्पस से जाता है तो उसको इमिग्रेशन क्लियरेंस की जरूरत पड़ती है, अगर वो इस कैटेगरी में आता है जो पढ़ा लिखा ना हो. तो इमिग्रेशन क्लियरेंस पहले क्या होता था, इमिग्रेशन क्लियरेंस नॉट रिक्वायर्ड हम कहते थे, अब हम कहते हैं इमिग्रेशन क्लियरेंस रिक्वायर्ड जो है उसको हम तभी देते हैं, इमिग्रेशन क्लियरेंस रिक्वायर्ड लिखते हैं तब जब वो आदमी उस कैटेगरी में नहीं आ पाता कि वो वहां जाकर और कम्युनिकेट कर सके, अपना काम निकाल सके. तो इमिग्रेशन क्लियरेंस रिक्वायर्ड हटाने के लिए आपको कुछ दस्तावेज की जरूरत पड़ती है, जैसे आप या तो 10वीं या उससे ज्यादा पढ़े लिखे हो. तो अगर आप 10वीं पढ़े लिखे हैं तो ये माना जाता है कि आप जाकर बाहर इंटरेक्ट कर पाएंगे, अपनी समस्याओं को दूसरे को बता पाएंगे, दूसरे की बातें समझ पाएंगे. अगर मान लीजिए पढ़ा लिखा नहीं है लेकिन वो बिजनेस करता है, वो कमाता है, इनकम टैक्स भरता है, तो अगर कोई इनकम टैक्स भर रहा है तो हम ये मान लेते हैं कि उसमें इतना एक्सपर्टाइज आ गया है कि वो बाहर जाके और अपनी आजीविका चला सकता है, तो ऐसे कंडीशन में भी हम उसको इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड की आवश्यकता नहीं रखते. इसके अलावा किसी ने टेक्निकल डिग्री ले रखी हो उसको भी हम इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड की जरूरत नहीं समझते. कोई जाकर दूसरे देश में 3 साल या उससे ज्यादा ठहरा हुआ हो, लगातार नहीं रुक रुक के भी अगर 3 साल की अवधि पूरी की हुई है उसने, तो उसको भी इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड की जरूरत नहीं है, उसको भी हम नॉन इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड कैटेगरी में डाल देते हैं. और इसको लोग ये समझते हैं कि ECR अगर किसी के इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड अगर किसी के पासपोर्ट में लगा हुआ है तो उन्हें लगता है जैसे इससे उनको कोई परेशानी होने जा रही है. सिर्फ और सिर्फ वो लोग जो कमाने के उद्देश्य से, नौकरी के उद्देश्य से दूसरे स्पेसिफाइड कुछ चुने हुए कंट्रीज में जा रहे हैं उन्हीं को उसमें परेशानी होती है, बाकी हर किसी को नहीं होती है. इसलिए ECR और ECNR पे बहुत ज्यादा परेशान ना हो. दूसरा, अगर ECR है तो वो आपके भले के लिए है. ECR के केस में आपको इमिग्रेशन क्लियरेंस लेना पड़ता है, एक प्रोटेक्टर ऑफ इमिग्रेंट्स होते हैं, एक ऑफिस है, अब हमारे ही मंत्रालय में आ गया, पहले मिनिस्ट्री ऑफ ओवरसीज अफेयर्स में था. वो ऑफिसर आपके दस्तावेजों को देखते हैं, समझते हैं कि आप वहां जा रहे हैं, जहां वहां से सही आपको एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी मिली है कि नहीं, वो कंपनी ठीक है कि नहीं, जिसने एम्प्लॉयमेंट के लिए आपको बुलाया वो सही है कि नहीं, आपका एक डेटा मेंटेन करते हैं, फिर आपको जाने की अनुमति दे देते हैं. वो एक प्रक्रिया है जिससे कि आपको बचाया जाता है ताकि बाहर के देश में जाकर आपका एक्सप्लॉयटेशन ना, आपको परेशानी ना हो.
इसलिए ECR का स्टैंप बहुत बढ़िया है, बहुत जरूरी है ECNR का स्टैंप लेना। एट द सेम टाइम अगर एलिजिबल कैटेगरी में आप नहीं है तो ECNR ना लें, कोशिश अननेसेसरी ना करें। आसान तरीके जो है वो 10th पास, इनकम टैक्स रिटर्न जिन्होंने भरा हो, हम सूरत में 3 साल का इनकम टैक्स रिटर्न खोजते हैं अगर उन्होंने भरा हुआ हो तो, या टेक्निकल डिग्री कोई हो उनके पास, 2 साल का डिप्लोमा या ऐसा कोई डिग्री, या वो बाहर के देशों में 3 साल से ज़्यादा रहे हो वगैरह। ये हमारे वेबसाइट पे पूरा डिटेल है इस पर, तो वही लोग इमिग्रेशन चेक के हकदार होते हैं, इमिग्रेशन चेक नॉट रिक्वायर्ड। सर मुझे ECR से क्या पब्लिक को क्या फायदा होगा, जैसे मुझे जाना है दुबई जाना है, अभी मैंने ECR मेरे में नहीं करवाया, आपको तो घूमने के लिए जाना, घूमने के लिए जा रहा हूँ, आप जाएं कोई दिक्कत नहीं है, तो ECR का सिक्का लगा होगा तो मुझे क्या बेनिफिट होगा पासपोर्ट पे, और नहीं होगा तो क्या होगा? आपको ना तो कोई परेशानी होगी ना कोई फायदा होगा। ECR अगर आप नौकरी के पर्पज से जा रहे हैं, अच्छा, और स्पेसिफाइड कंट्री, एक लिस्टेड एनलिस्टेड कंट्रीज हैं 17-18 जो भी कंट्रीज हैं उनमें आप जा रहे हैं नौकरी के पर्पज से जा रहे हैं, तभी आपको ECR या ECNR से अंतर पड़ता है। अगर ECR है तो आपको प्रोटेक्टर ऑफ इमिग्रेंट्स का से इमिग्रेशन क्लियरेंस कराना होगा, ECNR है तो आपको उसकी जरूरत नहीं होगी, बस सिर्फ इतना है, उससे ज्यादा कुछ नहीं है ECR से। सर ये ECR से कुछ सिटीजनशिप से कुछ लेना देना है? कोई लेना देना नहीं है, कोई मतलब ही नहीं है। लास्ट टाइम मैंने भी सुना था कि भाई एक बंदा दुबई में रह रहा था मगर उसका वो 7 चौपड़ी पड़ा हुआ था, तो उसका ECR नहीं था, इसलिए दुबई कंट्री ने उनको मना कर दिया कि आप ECR करवा के लाओ, फिर बाद में वो बिजनेस यहाँ पे करता था सूरत में। उस कंट्री के लिए देखिए ECR की ECNR की जरूरत होती है, मतलब इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड जो है उनको इमिग्रेशन क्लियरेंस लेके जाते हैं तभी उस कंट्री में वो नौकरी पाते हैं, ये हमारे कंट्री का अपना रिक्वायरमेंट है। तो जब भी वो एम्प्लॉयमेंट के लिए वहां गए तो हमारे यहाँ से क्लियरेंस लेके, इमिग्रेशन क्लियरेंस लेके तब जाना था उनको, अगर नहीं लेके गए हैं तो उनको परेशानी आ सकती है दस्तावेज बनवाने में, ये निश्चित है। दर्शक मित्रों आपने कुमार नित्यानंद साहब साथे बातचीत करी रहा छे, तमारा पण पासपोर्ट ना लगता कोई प्रश्न हो तो तमे चेनल नी स्क्रीन पर देखा था फोन नंबर पर तमे पण तमारा प्रश्न पूछी सको छो। सर लास्ट एक मंथ के पहले ही भारत सरकार ने विदेश मंत्रालय ने खूब बड़ी बड़ी एड की थी कि आप पासपोर्ट सुबह में एप्लीकेशन करो और सेकंड डे आपको पासपोर्ट मिल जाएगा, आपको आधार कार्ड ही देना है, पैन कार्ड ही देना है, दो ही डॉक्यूमेंट देना है। तो पब्लिक के लोग बहुत ही गुमराह हो रहे थे कि भाई मैं आपके पास आया हूँ एप्लीकेशन करने के लिए तो एक पैन कार्ड लेके आ गया, एक आधार कार्ड लेके आ गया और एक बैंक की चौपड़ी लेके आ गया। देखिए तो भी पासपोर्ट ऑफिस जाता हूँ तो मुझे बोलते नहीं नहीं ये हमारे यहाँ कुछ चलने वाला नहीं है, आप आपका डेट ऑफ बर्थ लाओ, आप ये लेके आओ, आप एफिडेविट करा लो, ये समस्या बार बार आ रही है। बिल्कुल इसको स्पष्ट कर देता हूँ, जो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स हैं वो तो आपको लेकर आना ही है। ये 3 डॉक्यूमेंट्स की जो आप बात कर रहे हैं वो इसलिए किया गया कि कई जगह पुलिस क्लियरेंस, मतलब प्रक्रिया आप थोड़ा सा समझ लें तो ये है कि आप एप्लीकेशन देते हैं आके पासपोर्ट कार्यालय में, एप्लीकेशन देने के बाद हम आपके दस्तावेजों को देखते हैं, उनकी जरूरत पड़ती है तो एजेंसियों से उसके बारे में जांच कराते हैं, आपके बारे में जानकारी इकट्ठी करते हैं और पुलिस को वेरिफिकेशन के लिए बोलते हैं, पुलिस भी आपका वेरिफिकेशन करता है, तो दोनों लेवल से वेरिफिकेशन होता है। अब जो पुलिस लेवल का वेरिफिकेशन होता है वो क्लियर हो जाता है तब हम आपको पासपोर्ट देते हैं। अगर आप ये 3 दस्तावेज लेकर आते हैं, आधार कार्ड, पैन कार्ड और इलेक्शन आईडी, तो ये वेरीफाइबल डॉक्यूमेंट है, यानी हम इसको ऑनलाइन वेरीफाई कर सकते हैं। जैसे ही हम ऑनलाइन वेरीफाई कर लेते हैं इन 3 डॉक्यूमेंट्स को, तो ये हम मान लेते हैं कि आपका वेरीफिकेशन लगभग कंप्लीट है, तो पुलिस वेरीफिकेशन हम बाद में कराते हैं, आपको पासपोर्ट तत्काल जारी करा देते हैं। यानी आज अगर आप लेकर आए ये 3 डॉक्यूमेंट के साथ, बर्थ सर्टिफिकेट तो लाना जरूरी है क्योंकि वो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है, आपको एड्रेस प्रूफ तो इन 3 में से कवर हो जाता है, तो बर्थ डॉक्यूमेंट आप लेके आते हैं और इसके साथ 3 के साथ, तो उसी दिन हम आपको पासपोर्ट जारी कर देते हैं, पुलिस वेरिफिकेशन उसके बाद कराते हैं, ये है फायदा इसका। हेलो हेलो, हाँ जी क्या थी, बोलो सर। बोलो दिनेश भाई। हाँ बोलो। बात करी थी तुमने। हाँ तो साहब हमने पूछो कि हमारी क्या करवानो, एजेंट 15,000 रुपया मांगे। तो एजेंट पासपोर्ट ऑफिस में तो नहीं ना सर। अरे पर ECR क्या करवानो, हमारे तो खबर थोड़ी पड़े, हमें थोड़ी ना बोले ना चे काम करिए टावरी में जाइने। दिनेश जी देखिए एक चीज आप समझ लें,
कि ईसीआर जो है वो उसके लिए कोई फी एडिशनल नहीं लगता है। आप रीइशू के लिए पासपोर्ट अप्लाई करते हैं, 1500 रुपए का फी देते हैं और उसी फी में आपको ईसीएनआर मिलता है। इसलिए कोई आपसे 15,000 मांगता है तो गलत मांग रहा है, निश्चित है। पहली बात, इनकम टैक्स भरी नहीं पाते। दूसरी बात कि इनकम टैक्स अगर आप कमाते नहीं है इतना कि आपको देश को इनकम टैक्स देना पड़े तो आप क्यों इनकम टैक्स के चक्कर में पड़ेंगे, क्यों जाकर जबरदस्ती टैक्स भरेंगे आप? आप ये मानते हैं, स्वीकार करते हैं कि आप टैक्स नहीं भरते हैं, तो नहीं भरते हैं। क्या कह रहे हैं? ओके सर, मैं समझी गया तुम्हारी बात। सर इनका यूँ कहना है कि मैं 3 साल से इनकम टैक्स भर रहा हूँ, ईसीआर के लिए अप्लाई किया पर पासपोर्ट ऑफिस से मुझे क्लियर नहीं हो रहा हूँ, इसका क्या करा? आप आपकी बात भी मैं समझ गया कि आप बता रहे हो कि भाई किसी एजेंट ने उसको बता दिया कि ईसीआर करना है, तो आप 1-3 साल का इनकम टैक्स रिटर्न भर लाओ और वो इनकम टैक्स एडवोकेट के पास जाता है और 3 साल का अप्लाई एक साथ कर देता है और फिर बाद में वो पासपोर्ट ऑफिस डॉक्यूमेंट देता है। ये क्या है कि रूल को वॉयलेट करने का लोग तरीका खोज लेते हैं, बस यही है। समझ गया। रूल को वॉयलेट करना बहुत उचित नहीं होता, क्योंकि रूल्स हमेशा आपको प्रोटेक्ट करने के लिए बने हुए, आपको बचाने के लिए बने। अगर आप उनको वॉयलेट करते हैं तो आप बेसिकली डेंजर जोन में जा रहे हैं। मैं इन एप्लीकेंट्स को कहूंगा कि ये अननेसेसरी एक तो दूसरे को ज्यादा पैसा देते हैं, उसके बाद उस जोन में चले जाते हैं जो बहुत सेफ नहीं है इनके लिए, तो ये ऐसा ना करें। ये बल्कि प्रोटेक्टर ऑफ इमिग्रेंट्स का क्लियरेंस ले लें, वो ज्यादा अच्छा है, ज्यादा सुविधाजनक है, देन टू की गलत डॉक्यूमेंट्स देके और ईसीएनआर लें, बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। दर्शक मित्र, कुमार नित्यानंद साहब ने कुछ कहू छे कि तुम्हारे ईसीआर जो हो तो तुम्हारे 3 वर्ष ना रिटर्न भरवानी के कोई नी सलाह मुजब इनकम टैक्स वकील ना पासे जाइने 3 वर्ष ना रिटर्न एक ज महीना में भरी ने पछी तमे डॉक्यूमेंट रजू करो तो ये ईसीआर कम्प्लीट थतु नथी। बराबर ने सर? आप यही कहना चाह रहे हो ना कि भाई आप एक महीने के अंदर ही 3 साल का रिटर्न भर के ला रहे हो और फिर बोल रहे हैं कि सर हमने अभी 3 साल का रिटर्न भर दिया है, आप हमारे को ईसीआर दे दो, तो आप वो पॉसिबल नहीं है। बिल्कुल, रेगुलर आप भर रहे होगे तो होगा। बिल्कुल रेगुलर रिटर्न भरने का मतलब ये है कि आपके पास इतना सोर्स ऑफ इनकम है, आप ये कन्विंस कर सकें कि आपका सोर्स ऑफ इनकम इतना है कि आप इनकम टैक्स भर रहे हैं, यानी आपकी समझ उस दर्जे की है कि आप बाहर जाकर नौकरी कर सकते हैं। ये जरूरी है ये समझना, इस चीज को अगर लोग समझ लें तो परेशानी नहीं होगी। शॉर्टकट बनाना ये उचित नहीं है कि जबरदस्ती सिर्फ ईसीएनआर के लिए अगर रिटर्न भर रहे हैं तो वो गलत हो गया। सर मगर शहर के अंदर कई एजेंट लोग हैं, बहुत ही लोगों को ज्यादा फी मांग रहे हैं। आपका फी तो मुझे पता है वहां तक 1500 रुपए नॉर्मल है और 3500 रुपए तत्काल का है, मतलब कोई एजेंट के पास आप जाते हो तो ज्यादा सा फी उनको लेने में वसूलने में, उसके लिए आप क्या करने वाले? देखिए, मैंने कई बार कहा लोगों को कि एजेंट के पास ना जाएं। बहुत ही हमारा यूजर फ्रेंडली वेबसाइट है www.passportindia.gov.in। इसके अलावा हमारा हेल्पलाइन नंबर है 1800-258-1800। इसके अलावा हमारा ईमेल है, इस पे ईमेल पे हम रेगुलर जवाब देते हैं। जो हेल्पलाइन नंबर है उस पर हमारे लोग बैठे होते हैं जो रेगुलर आपको समझाते हैं, ऑल इंडिया में कई 18 लैंग्वेजेस में उनको जवाब मिलता है, अपनी लैंग्वेज में आप उसमें बात कर सकते हैं। वेबसाइट इतना यूजर फ्रेंडली है कि उस पर आप देखेंगे डॉक्यूमेंट्स, क्या डॉक्यूमेंट चाहिए वो पता चल जाता है, कब का वेटिंग टाइम चल रहा है वो पता चल जाता है, आप उसी समय डॉक्यूमेंट अपलोड भी कर पाते हैं, उसी पे आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, आप अपॉइंटमेंट्स ले सकते हैं। जब आपको एक फेसबुक चलाने के लिए, एक ट्विटर चलाने के लिए, एक ईमेल चलाने के लिए किसी के मदद की जरूरत है, तो पासपोर्ट के लिए क्यों दूसरे की मदद लेते हैं? हमारा कोई एजेंट नहीं है, समझ लें, और एजेंटों के पास जाने से परहेज करें। अगर कोई कहता है वो एजेंट है तो वो गलत कह रहा है, आप एजेंट के पास जाने से परहेज करें, खुद अपना काम करें, तो मेरे ख्याल से आपके लिए भी सुविधाजनक है, हमारे लिए भी सुविधाजनक है, और फिर कहीं कोई गलती होने की संभावना नहीं बचती। नित्यानंद सर, एक दर्शक मित्र का फोन है, सुन लेते क्या अपन। हेलो हेलो, हाँ जी बोलो। हाँ ध्रुव पटेल बोलो से। हाँ बोलो। हाँ तो मारे से क्वेरी ये है कि मारे अमेरिका ना वीजा था ने, तो हमने हूँ कही लो तो ने यूएस माटे, तो मारा पासपोर्ट में फोटो है ने तो बहुत जूना है मारा ने भाई बहन ना, तो त्या लोग बहुत सवाल करे थे बैठा रिलेटेड।
पासपोर्ट में फोटा उसका बहुत जूना है और अभी अमेरिका वो कभी जाते हैं तो उनको एयरपोर्ट पर प्रॉब्लम होता है, तो अभी उनका पासपोर्ट वैलिडिटी वापस है बाकी, तो रिन्यू करा सकते हो बता रहे। देखिए आप इसको समझ पाना सच में बहुत कठिन है कि जो डिमनेस है उनके फोटो का वो कितना डिम है, लेकिन मैं एक चीज जरूर बता सकता हूँ, अगर डैमेज के अंदर परेशानी आ सकती है तो वो डैमेज कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अप्लाई करेंगे उनको दूसरा पासपोर्ट मिलेगा, लेकिन वो पासपोर्ट डैमेज गिना जाएगा। तो अगर वो अपना पासपोर्ट को डैमेज गिनवाना चाहते हैं तो अप्लाई कर लें, हमें कोई परेशानी शायद नहीं होगी। अगर ज्यादा डिम होगा तभी ये कह रहे होंगे। सर अभी एक दर्शक मित्र का फोन था, वो बता रहा है कि उमरा और हज के लिए भी कहीं समस्या आ रही है, जैसे पहले था कि लोग हज के लिए जाते थे तो पासपोर्ट ऑफिस से एक साल का पासपोर्ट कभी मिल जाता था उनको, अभी किसी को भी हज के लिए जाना है तो पासपोर्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो उनको जल्दी पासपोर्ट नहीं मिलता है, उमरा के लिए भी उनको बहुत प्रॉब्लम होता है। ऐसा नहीं है, मैं प्रायोरिटी देता हूँ उमरा वालों को और हज वालों को भी, अगर उनका हज कमिटी से ले चिट्ठी आता है तो हम कोशिश ये करते हैं कि तत्काल उनको जितनी जल्दी हो सके पासपोर्ट दे दिया जाए। वैसे ही जो उमरा में जाना चाहते हैं उनके लिए भी हम हमेशा प्रयास करते हैं उनको जितनी जल्दी हो सके पासपोर्ट हम दे दें। इसके लिए दस्तावेज उन्हीं को लाना होगा, उसमें हम शायद कोई मदद नहीं कर सकते हैं, और अगर कोई कमिटी है यहाँ जो आगे आना चाहे इस पर कुछ अपने सुझाव दे तो हम उनके सुझावों को भी आमंत्रित करते हैं, प्रयास करेंगे कि उनको जितनी जल्दी हो सके पासपोर्ट दिया करें। सर एक दूसरा दर्शक, हेलो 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 हाँ बोलो। हमारी वाइफ को स्कूल अपना टीवी ना आवाज बंद करो बॉस। હેલો મારી વાઈફ નો સ્કૂલ અમદાવાદ માંથી એ બંધ થઈ ગઈ છે, હવે એનું સ્કૂલ લિવિંગ સર્ટિફિકેટ નથી, હવે શું કરવું એના માટે? સ્કૂલ લિવિંગ સર્ટિફિકેટ નહીં હે, વાઈફ કે સ્કૂલ બંધ હો ગઈ હે, અમદાવાદ પડ રહી થી વાઈફ, મગર વો સ્કૂલ હી બંધ હો ગઈ, અભી સ્કૂલ લિવિંગ સર્ટિફિકેટ નહીં હે, તો આપ કેસે વો પાસપોર્ટ બના સકતે? देखिए एज पर एक्ट रूल जो है हमें वो फॉलो करना पड़ता है, और बर्थ सर्टिफिकेट वो सबसे आवश्यक दस्तावेज है। आप प्रयास ये करें कि बर्थ सर्टिफिकेट जहाँ भी बर्थ हुआ था उनका वहाँ जाके बर्थ सर्टिफिकेट बनवा लें, क्योंकि उसकी आवश्यकता हर बार पड़ेगी। कई जगह इमिग्रेशन के लिए बर्थ सर्टिफिकेट ही मांगते हैं, स्कूल लिविंग से काम नहीं चलाते हैं, तो स्कूल लिविंग पे इंसिस्ट ना करें, अगर स्कूल लिविंग नहीं पड़ रहा है तो वो बर्थ सर्टिफिकेट बनवाएं, लेकिन चाहिए मतलब उसकी आवश्यकता है, हमें उसके बिना पासपोर्ट हम शायद नहीं बना पाएंगे। દર્શક મિત્રો ઘણા પ્રશ્નો તમારા આવી ગયા, અમે ઘણા પ્રશ્નોના જવાબ કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબે તમને આપ્યા છે, અને ઘણા એવા પણ પ્રશ્નો છે કે નાની નાની વાત નિત્યાનંદ સાહેબે હમણાં મને આવ્યા ત્યારે મને એ જ કીધું કે ઘણા લોકો આવે છે ને તો એક નાની નાની ભૂલ લઈને પણ મારી ઓફિસમાં આવવા માટે આગ્રહ કરતા હોય છે, પરંતુ જો આવા જ નાના પ્રશ્નો નિત્યાનંદ સાહેબ સોલ્વ કરવા બેસશે તો કદાચ કોઈનું પણ પાસપોર્ટ બની શકે તેવી પરિસ્થિતિ ન હશે। અને સર આપકો યહી કહેના હૈ કે હર લોક કા એક હી મુદ્દા હોતા હૈ કે મુજે કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબ કો મિલના હૈ, બિલકુલ બિલકુલ, ઉનકા સ્પેલિંગ મિસ્ટેક હોતા હૈ યા ડેબિટ બર્થ ડેટ સર્ટિફિકેટ નહીં હોતા હૈ, કુછ ભી પ્રોબ્લેમ હોતા હૈ તો વો આપ તક આને કે લિયે હી બાર બાર રજૂઆત કરતે હૈ। થોડા લોગો કો યે સમજને કી મેં કહુંગા બહોત અચ્છા હૈ કિ લોગ ઇતના મુજસે મિલના ચાહતે હૈ, બહોત અચ્છી બાત હૈ, મુજે અચ્છા લગતા હૈ, લેકિન समस्या ये है कि हम एक दिन में करीब 1000 एप्लीकेंट्स को डील करते हैं, 1000 आवेदकों में करीब 100 आवेदक ऐसे होते हैं जो कॉम्प्लेक्स डॉक्यूमेंट की कैटेगरी में आते हैं, कॉम्प्लेक्स केसेस में 100 लोगों से प्रतिदिन अगर मैं स्वयं मिलने का प्रयास करूं तो शायद मैं और कुछ नहीं कर पाऊंगा लोगों से मिलने के अलावा। मेरे पास इस कार्यालय को चलाने के लिए बहुत से और कार्य होते हैं, और वास्तविक तौर पे मुझसे मिलना जरूरी नहीं है, जरूरी है उनको उससे मिलना जो उन्हें बता सके कि क्या करना है और कैसे करना है। इसके लिए नीचे हमारे यहाँ मैं सेकेंड फ्लोर पे बैठता हूँ, फर्स्ट फ्लोर पे हमने एक बहुत बढ़िया इंक्वायरी के लिए व्यवस्था बना दिया, अगर लोग वहाँ जाकर एक सही तरीके से कम पता करें कि क्या क्या कमी है, क्या डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता, वो लोग बता देते हैं और वो डॉक्यूमेंट्स वो जमा करा दे, जमा कराने के लिए भी व्यवस्था वही है, जाना है उसी काउंटर पे, उनको आवेदन अपना दस्तावेज देना है जो जो आवश्यक है और फिर वापस आ जाना है, रुकना नहीं है। लोग क्या करते हैं, वहां जाएंगे अपना एप्लीकेशन लेके नहीं जाएंगे, आवेदन लेके नहीं जाएंगे, खाली हाथ जाएंगे कि ये जी हमारा पासपोर्ट अभी तक नहीं आया। अब उस खाली हाथ में मान लीजिए उनको किसी ने उन्हें एडवाइस किया कि आप फलाने डॉक्यूमेंट्स लेके आए, वो डॉक्यूमेंट्स लेके अगली बार आते भी हैं
तो ये नहीं पता चल पाता कि पिछली बार वो कब आए थे और उन्हें क्या कहा गया था। इसलिए बेस्ट ये है कि वो अपने डॉक्यूमेंट्स लेके आए, वहां मिले और वहीं से वापस डॉक्यूमेंट जमा कराए चले जाए, उनको पासपोर्ट मिल जाएगा, ये मैं निश्चित से गारंटी दे सकता हूँ। बल्कि आवेदन के लिए अब मैं वहां एक बॉक्स रखवा दूंगा, वो आए और जितने भी उनको दस्तावेज है फाइल नंबर लिखे अपने दस्तावेज पर उसी में डाल दें ड्रॉप बॉक्स में, हम उसकी फाइल में लगा लेंगे, एग्जामिन कर लेंगे और अगर हो गया तो उन्हें पासपोर्ट रिलीज भी कर देंगे। नित्यानंद साहब एक दूसरे दर्शक में, हेलो, हाँ जी कौन बोलो? मुकेश भाई बोल रहे हो? हाँ बोलो मुकेश भाई। आपने मारे बेबी नो पासपोर्ट करावो छे? हेलो, टीवी नो आवाज बंद कर दो। टीवी नो आवाज बंद छे सर? हाँ बोलो। हवे हाँ हूँ एम कहूँ छु मारे बेबी नो पासपोर्ट करावो छे तो एना माटे दसमा नो लिविंग सर्टिफिकेट चालशे? मुझे बर्थ सर्टिफिकेट जरूरी छे सर। बर्थ सर्टिफिकेट देखिए, एक 26 जनवरी 1989 के बाद से बर्थ सर्टिफिकेट जरूरी हो गया है, बर्थ सर्टिफिकेट लेना ही पड़ेगा और कोई विकल्प नहीं है उसका। उसके पहले भी अगर बर्थ सर्टिफिकेट है तो बहुत अच्छा है, अगर बर्थ सर्टिफिकेट किसी कारण से नहीं हो पाता है तो उसके पहले स्कूल लीविंग से हम लोग काम चला लेते हैं। लेकिन 26 जनवरी 1989 के बाद के से बर्थ सर्टिफिकेट बिल्कुल आवश्यक है, उसके बिना काम नहीं चलेगा। दर्शक मित्र, आपने कुमार नित्यानंद साहब साथ बातचीत कर सर, बार बार एक ये भी फरियाद आ रही है कि उदना दरवाजे पे आपका टाटा का ऑफिस है, वहां पे मैं जाता हूँ तो कोई सीनियर सिटीजन जाता है तो उसके लिए अलग लेन नहीं है, देखिए बहुत ही समस्या है, और चिल्ड्रन के लिए भी। आपको बताऊं, उदना दरवाजा पे वो टाटा का कोई ऑफिस नहीं है, हमारा ही ऑफिस है, वो हमारा कार्यालय है, वो हमारा फ्रंट ऑफिस कहलाता है जहां हम आवेदन आपसे लेते हैं, ठीक है। वहाँ पे उसमें हमने कुछ पार्ट जो है आउटसोर्स किया हुआ है टीसीएस के स्टाफ को, जहाँ से कि उनका काम है आवेदन लेना, आपके डॉक्यूमेंट्स लेना। जैसे ही वो आवेदन ले लेते हैं, उसकी एंट्री कर देते हैं, वो हमारे सर्वर में आ जाता है, उनका रोल खत्म हो जाता है और हमारा रोल शुरू हो जाता है। उसके बाद से हमारे ऑफिसर्स वहाँ बैठे हुए हैं जो उसको देखते रहते हैं। तो ये कहना कि वो टाटा का ऑफिस शायद मिसनोमर हो जाता है, लेकिन ठीक है, फ्रंट ऑफिस पे वही बैठे हुए हैं और वही इस चीज को देख रहे हैं। आपका सर ये मैं ये कह रहा हूँ कि भाई कई सीनियर सिटीजन लोग जाते हैं टोकन के लिए तो बहुत ही समस्या होती है, जैसे 65-75 एज के लोग जाते हैं तो उनको आधा आधा घंटा टोकन के लिए खड़े रहना पड़ता है, बाद में वो फाइल बना के देता है बंदा तो उसको अंदर एंट्री मिलती है। बिल्कुल बिल्कुल, मैं बता रहा हूँ, सीनियर सिटीजन, माइनर चिल्ड्रन जो बहुत छोटे बच्चे हैं, उसके बाद हैंडीकैप्ड, ये तीनों को हमने एक स्पेशल कैटेगरी में रखा हुआ है। अभी तक क्या था कि अभी तक मतलब मैं जब से आया हूं तब से, अभी तक उसके पहले भी यही था कि अपॉइंटमेंट मिलने में परेशानी होती थी, तो दो दो ढाई ढाई महीने या फिर पता नहीं कब अपॉइंटमेंट मिलेगा वाली स्थिति रहती थी, इसलिए इनको वॉक इन कैटेगरी दिया गया था, यानी वो जब चाहें अपना आवेदन तैयार करें, दस्तावेज तैयार करें और आ जाए पासपोर्ट सेवा केंद्र पे, और वहीं वो पैसा जमा कराते थे और वो प्रोसेस हो जाता था। उसके लिए सुनिश्चित किया गया था एक समय 9 बजे से 10 बजे के बीच में, 10 बजे से 11 के बीच में, ऐसे एक घंटे का उन्हें समय दिया गया था। अब स्थितियां बदल चुकी हैं, तो आप पहली बात तो ये कि अगर आप ये कह रहे हैं कि उनके लिए अलग से व्यवस्था नहीं थी तो शायद वो उतना सच नहीं है, इसलिए क्योंकि उनको स्पेसिफिक टाइम दिया गया था जब वो बिल्कुल टहलते हुए आ सकते थे, वॉक इन कर सकते थे और अपना आवेदन जो है वो प्रोसेस करा सकते थे। अभी अभी वही प्रक्रिया चल रही है आज की तिथि तक, लेकिन आज की स्थिति बदली हुई है। पहले उनको अपॉइंटमेंट नहीं लेना पड़ता था, वो सीधा आ जाते थे, अब अपॉइंटमेंट्स इजीली अवेलेबल हैं। तो मैं 1 तारीख से ही प्रयास कर रहा था, कुछ दिनों में ही 2-4 दिनों में ये प्रयास शुरू कर दूंगा कि वहां पे इवन सीनियर सिटीजन्स, माइनर्स, हैंडीकैप जो भी आते हैं वो आवेदन, वो अपॉइंटमेंट लेके आए। अपॉइंटमेंट लेके आएंगे तो सुविधा ये रहेगी उनके लिए और हमारे लिए भी कि अचानक भीड़ नहीं बढ़ेगी, इसलिए उनका वेटिंग बिल्कुल नहीं होगा, अपने समय पे आएंगे और सीधा टोकन लेके अंदर जा सकते हैं। अंदर जाने के बाद अगर उनको एक तो कि पासपोर्ट सेवा केंद्र में आजकल बहुत ज्यादा समय नहीं लगता, प्रोसेस को हमने इतना सरल कर दिया है कि आधे घंटे से आधे घंटे 40 मिनट मैक्सिमम 1 घंटे में लोग बाहर निकल जाते हैं। लेकिन मान लीजिए किसी कारण से वहां पे विलंब ज्यादा हो रहा है तो वो चाहे तो वहां पे हमारे APO हैं, असिस्टेंट पासपोर्ट ऑफिसर जो इंचार्ज है, उनसे आग्रह करके S टोकन प्राप्त कर सकते हैं।
और वो जल्दी चलने वाला टोकन है, यानी उनको फटाफट उनका नंबर आएगा और वो निकलना चाहे तो निकल सकते हैं। ये एस टोकन की सुविधा सारे सीनियर सिटीजन्स को मुहैया कराई जा रही है, सारे जो जो इन्फेंट्स के साथ जो लोग जा रहे हैं उनको मुहैया कराई जाए, या इन्फेंट्स एप्लीकेंट्स को मुहैया कराई जा रही है, या हैंडीकैप जो लोग हैं, या बीमार जो कोई आता है, मतलब वहाँ जो APU है ही विल डिसाइड कि किसको एस टोकन दिया जा सकता है, और वो एस टोकन दे देने से उनका नंबर बहुत जल्दी जल्दी आएगा और वो मेरे ख्याल से 10 मिनट के अंदर पासपोर्ट सेवा केंद्र में अपना आवेदन देके निकल जाएंगे। तो हमने विशेष सुविधा रखी हुई है सीनियर सिटीजन। नितिन जी, आपने अभी बताया कि 40 मिनट के अंदर हम पासपोर्ट एप्लीकेशन को बाहर हो जाते हैं, तो ए से वो जाता है बी, बी से जाता है सी, अभी वो सी पे जाता है तो उसको टोकन के लिए बहुत ही राह देखना पड़ती है, मुझे ऐसा लग रहा है। कई लोग बता रहे हैं मुझे कि भाई सी के लिए हम ऐसे ही डिस्प्ले को देखते रहते हैं कि हमारा कब टोकन नंबर आएगा और मुझे कौन सी टोकन बारी पे जाना है, और बाद में वो जाती है तो मैडम बताती है कि ये लेके आओ वो लेके आओ, फिर एक छोटी सी गलती के लिए फिर बोलती है चलो ठीक है आप एक महीने के बाद आ जाना। देखिए, आवेदन का जो आवेदक जो है उनकी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, इसमें कोई शक नहीं है। जब मैं आया था तो यहाँ 530 नॉर्मल अपॉइंटमेंट्स हुआ करते थे, आज की डेट में सेम इंफ्रास्ट्रक्चर सेम स्ट्रेंथ ऑफ ऑफिसर्स हमने उसको बढ़ा के 770 से ज्यादा कर दिया, और 770 सिर्फ नॉर्मल, बाकी कैटेगरीज में भी हमने अपॉइंटमेंट्स की संख्या बढ़ाई है। तो आज के डेट में हम लगभग 1000 एप्लीकेंट्स को डेली प्रोसेस कर रहे हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर सेम है, ऑब्वियसली उस पर लोड बढ़ा है, लोड बढ़ा है, लेकिन हमने अपनी एफिशिएंसी भी बढ़ाने की कोशिश की है। हर काउंटर पे हमारा वेटिंग टाइम हर काउंटर पे घटा है, जो पहले 1.5 से 2 घंटे लग जाते थे लोगों को पासपोर्ट ऑफिस में PSK से बाहर निकलने में, आज वो अपना आवेदन पूरा करके और 30 से 40 मिनट में निकल जाते हैं। तो ये एक उपलब्धि है, हमें वो देखना चाहिए, और 40 मिनट का समय शायद ज्यादा नहीं है, बिल्कुल उचित समय मुझे लगता है जब वो हमारे सिस्टम के अंदर रहते हैं और तीनों काउंटर्स से होते हुए निकल जाते हैं। दर्शक मित्र, કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબ ત્યારથી સુરત આવ્યા છે, ત્યારથી ખૂબ જ ઝડપી રીતે પાસપોર્ટના કામો તો થઈ રહ્યા છે, ઘણા સમસ્યાઓથી સુરત પાસપોર્ટ ઓફિસની લોકો ઘણા ધક્કા ખાતા હતા, ભૂતકાળના અધિકારીઓ પાસે પણ જતા હતા, પરંતુ તેનું નિરાકરણ આવતું ન હતું। પરંતુ મેં પણ નજરે જોયું છે કે કદાચ મારા પાસે પણ ઘણા મિત્રો આવતા હતા કે ભાઈ અમે એપ્લિકેશન કરી છે, પરંતુ 15 દિવસનો સમય મળ્યો છે તો મારે 4 દિવસ પછી પાસપોર્ટ ઓફિસ જવું છે, તમે કંઈ કરી આપો। પરંતુ આજે પરિસ્થિતિ એવી છે કે આજે બપોરે તમે એપ્લિકેશન કરો તો કદાચ આવતીકાલે અથવા પરમ દિવસનો સમય મળી જાય છે, અને 3-4 દિવસમાં તમારા ઘરે સ્પીડ પોસ્ટથી પાસપોર્ટ પર મળી જાય છે। કારણ કે કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબે જે ટીમ તૈયાર કરી છે સુરત પાસપોર્ટ ઓફિસમાં, જેના કારણે આટલી ઝડપે કામ થાય છે, અને સુરત પોલીસ પણ હવે ખૂબ જ ઝડપી રીતે પોલીસ ક્લિયરિંગનું કામ કરી રહી છે। સર, પોલીસ ક્લિયરિંગ કા ભી બાર બાર એક સમસ્યા આ રહી કે પોલીસ વેરિફિકેશન સર્ટિફિકેટ। मैं कृतज्ञ हूँ आपके पुलिस विभाग का, जो IG साहब हैं और जो कमिश्नर साहब हैं, इन लोगों ने बहुत सहयोग दिया है इसमें। आज की डेट में कोई भी एप्लीकेशन पुलिस वेरिफिकेशन के लिए 21 दिन से ज़्यादा से पेंडिंग नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, एवरेज टाइम, जो औसत समय पुलिस वेरिफिकेशन में लिया जा रहा है, वो 5 से 7 दिन का है, जिसमें कि मैं लार्जर एरिया जो रूरल एरिया उसको कवर करके बता रहा हूँ। और जो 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 जल्दी वाला समय है वो मैं बताऊँ तो 10% तक का एप्लीकेशंस तो मुझे लगता है सेम डे क्लियर हो जाते हैं, जो पुलिस वेरिफिकेशन हो जाता है। इससे जल्दी आप पुलिस की कार्रवाई कैसे सुनिश्चित करा सकते हैं, ये सोचिए। इसलिए पुलिस वेरिफिकेशन के मामले में सूरत रीजियन में मैं कहूँगा कि बहुत ही उम्दा कार्य हो रहा है और बहुत जल्दी लोगों का पासपोर्ट का क्लियरेंस आ जा रहा है। दर्शक मित्रों, नित्यानंद साहब के साथ ये बात करी चुके सर, आपका जो विस्तार है जिसे सूरत पासपोर्ट ऑफिस है, उसको कौन सा डिवीजन, जैसे आप बता रहे थे भाई वापी लग रहा है, बलसाल लग रहा है, देखिए बिल्कुल यहाँ से आप साउथ चले जाएंगे दक्षिण की तरफ तो वलसाड आपका आखिरी जिला है, ठीक है, वापी, वापी तक है आप, और ऊपर नर्मदा, नर्मदा जिला कवर हो जाता है, ठीक है। नर्मदा के नीचे का भाग जो है वो सारा हमारे पास आता है। भरूच डिस्ट्रिक्ट चला गया है बड़ोदरा में, यानी अहमदाबाद में। भरूच के नीचे जितना भी एरिया है वो पूरा साउथ गुजरात रीजियन में आता है, और उसके रीजनल, हमारे रीजनल जोन में है वो। सर, मगर नितिन साहब, भरूच की आप बात करो, नर्मदा जिला की बात करो, वापी की बात करो, आज किसी पासपोर्ट
बनाने वालों को वापी से और नर्मदा से सूरत ऑफिस आना है और उसके लिए इतनी परेशानी, क्या आपको क्या लग रहा है? मुझे ये, मैं अल्टीमेटली मानू तो लोगों का एक्सपेक्टेशंस जो है वो धीरे धीरे बढ़ते जाता है, ये सच्चाई है। पहले लोग घंटों खड़े रहते थे लाइन में, आज कम से कम एयर कंडीशन रूम में आ गए हैं। अब घंटों की बात मिनटों में बदल गई है। पहले पासपोर्ट मिलने में महीनों लगते थे, अब एक दिनों में पासपोर्ट मिल जाते हैं, एक दो दिन में मिल जाता है। तो धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट हो रहा है। पासपोर्ट सेवा केंद्र हमारे देश में 77 थे पिछले साल तक, अभी बढ़ के 87 यानी 10 पासपोर्ट सेवा केंद्र और बन गए हैं, खास करके नॉर्थ ईस्टर्न रीजियंस में, जहाँ जहाँ जो दूर दराज इलाका है वहाँ जहाँ आवश्यकता है वहाँ पर पासपोर्ट सेवा केंद्र भी बनाया जा रहा है। तो निश्चित रूप से जो विदेश मंत्रालय है वो इस दिशा में उन्नत कार्य कर रहा है। साउथ जो गुजरात रीजियन में पासपोर्ट का डिमांड ज़्यादा है, लेकिन मैक्सिमम डिमांड मैं आपको बताऊं तो कुछ ही जिलों में है, बाकी जो दूर के जिलों में उनमें इतना ज़्यादा डिमांड नहीं है, वहाँ से एप्लीकेशन तो ऑब्वियसली आते हैं। मुख्य रूप से ये आपका सूरत रीजन जो है, सूरत जिला जो है वहाँ से है, नवसारी से है ऑब्वियसली, वो भी नज़दीक का जिला है, और वलसाड़ से, कुछ बाकी जिलों से भी कम आता है। तो उसके लिए यहाँ सूरत रीजन से यहाँ पहुँचने में मुश्किल से 3-4 घंटे का समय लगता है, किसी भी सूरत रीजन के किसी भी जगह से पासपोर्ट ऑफिस पहुँचने में, वो बहुत ज़्यादा लंबा समय नहीं है। 10 साल के लिए जो आप अंतर्राष्ट्रीय दस्तावेज ले रहे हैं उसके लिए अगर 4 घंटे की यात्रा करनी पड़े तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा नहीं है। कुमार नित्यानंद साहब, हमारा दर्शक मित्रों ने तुम्हारो छेल्लो संदेश शूँ छे, शूँ कहवा मांगो छो? पासपोर्ट ने लगता घना समस्याओं छे, લોકો એજન્ટો પાસે જાય છે પાસપોર્ટ બનાવવા માટે, ઘણી સમસ્યાઓ છે, પછી પાછળથી તેમને ઘણી તકલીફો પણ થાય છે, તો શું સંદેશો આપવા માંગો છો અમારા દર્શક મિત્રો? મેં કહુંગા કે એ લોકો પહેલે તો અપને આપ પર વિશ્વાસ કરે કે વો અપના આવેદન સ્વયં તૈયાર કર સકતે હૈ ઓર અપના આવેદન જહાં તક સંભવ હો સ્વયં તૈયાર કરે। હમારા જો વેબસાઇટ હૈ passportindia.gov.in, याद कर ले, पासपोर्ट 10 साल में एक बार दस्तावेज बनवाना है, अगर आप 10 मिनट का समय उस पासपोर्ट पोर्टल पे देंगे तो आपको सारी जानकारियां मिल जाएंगी। जो थोड़ी बहुत जानकारी आपको नहीं मिल पाए या जहां आपको कंफ्यूजन लगता है, हमारा हेल्पलाइन नंबर 1800-258-1800 पे कॉल कर लीजिए, या हमारे सूरत के कार्यालय में कॉल कर लीजिए, वो भी नंबर आपको वेबसाइट पे मिल जाता है। हमारा ईमेल एड्रेस है, वहां आप मेल करके ले सकते हैं। आप क्लियर हो कि आपको क्या चाहिए, स्पष्ट हो, और जो आपको कहा जाता है दस्तावेज, आप उसके बदले में कुछ और समझ कर लाने की बजाय एग्जैक्टली वही दस्तावेज सही नाम के साथ, सही जानकारी के साथ ले आए। पासपोर्ट मिलना सबसे सरल चीज है, और मैं आपको बताता हूं, सूरत रीजियन में करीब लगभग 10% पासपोर्ट 24 घंटे के अंदर डिलीवर हो जाते हैं। वो अपने आप में एक आपका अचीवमेंट है, वो हमारा अचीवमेंट नहीं, क्योंकि आपके दस्तावेज सही होते हैं और आपका आप सही समय पर आकर आवेदन कर जाते हैं, तो हमें कोई परेशानी नहीं होती आप तक पहुंचाने में आपके पासपोर्ट को। हम चाहेंगे कि आप केवल सहयोग करते रहें, सही दस्तावेज लाके और सही समय पर आकर और नियमों को फॉलो करके, तो बाकी आप तक पासपोर्ट पहुंचाना वो हमारी जिम्मेवारी है और हम जितनी जल्दी हो सकेगा वो जरूर पहुंचाएंगे। દર્શક મિત્રો, આ હતા કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબ, કેટલીક વાતો તેમના સાથે કરી, પાસપોર્ટના લગતા પ્રશ્નો ઘણા સમયથી આપણા પાસે હતા તે બાબતે કુમાર નિત્યાનંદ સાહેબ ચેનલ સુરતના સ્ટુડિયોમાં આવ્યા, તે બદલ ચેનલ સુરત પરિવાર પણ તેમનો ખૂબ ખૂબ આભાર માને છે। મિત્ર વાહબ બિલિંગને રજા આપશો, ફરીથી મળીશું, નમસ્કાર।